गर्भ संस्कार आ शब्द सांभळता ज आपणे शुं विचार आवे? अमुक लोकोना मत प्रमाणे बाळक माताने कूखमां अवतरे त्यारे ध्यानमां राखवा जेवी अनेक बाबतो, अने घणाने थाय के ए वळी शुं छे, आ नवું નવું બધું નીકળ્યું છે, બાળક તો આખા ગામનું આવે તેમ આપણું પણ આવે, એમાં નવું શું? પણ શું આપણે બધા જાણીએ છીએ કે આ જ્ઞાન નવું નથી? પરંતુ ગર્ભ સંસ્કારના જ્ઞાનનો ઉલ્લેખ વેદોમાં, ગર્ભોપનિષદમાં તથા આયુર્વેદમાં પણ થયો છે. આ લુપ્ત થઈ ગયેલું જ્ઞાન છે જે સમય સાથે ફરી ઉજાગર થઈ રહ્યું છે. અને બાળક તો બધાને આવે, પણ શું બધા જ બાળકો જીવનમાં શ્રેષ્ઠ જીવન જીવી શકે છે? શું બધા બાળકો મહાત્મા ગાંધી, શિવાજી, સ્વામી વિવેકાનંદ અને અનેક આવી મહાન હસ્તી જેવા બની શકે છે? ના. તો પછી ફરક શું છે? શરીર અને મગજ તો ભગવાને બધાને એક સરખા જ આપ્યા છે, પણ જે સંસ્કારોથી બાળકનું સિંચન થાય છે તે તેની ફળદ્રુપતા તથા તેના જીવનની સફળતાનું કારણ બને છે. ગર્ભ સંસ્કારના કેટલાય દાખલા આપણા હિન્દુ ધર્મમાં ઉલ્લેખાયેલા છે, જેમ કે અર્જુન પુત્ર અભિમન્યુ, ભક્ત પ્રહલાદ, ગુરુ અષ્ટવક્ર. આ બધા દાખલાઓ સાંભળીએ ત્યારે થાય કે એ તો ચમત્કાર છે અથવા એમના પૂર્વ જન્મના કર્મોનો પ્રતાપ છે, પણ શું આ જ બે કારણ હોઈ શકે? જવાબ છે ના. આ બધો ચમત્કાર તો ગર્ભ સંસ્કારનો છે. મહાભારતમાં અર્જુન પુત્ર અભિમન્યુ, જેની માતા સુભદ્રાએ બાળક ગર્ભમાં હતું ત્યારે ચક્રવ્યૂહમાં પ્રવેશવાનું જ્ઞાન પ્રાપ્ત કર્યું હતું, જે એના જન્મ પછી ન શીખવાડવા છતાં પણ એને આવડતું હતું. બીજું ઉદાહરણ ભક્ત પ્રહલાદનું છે. પ્રહલાદની માતા કાયધુએ પ્રહલાદ ગર્ભમાં હતા ત્યારે ઘણી વિષ્ણુ કથાઓનું શ્રવણ કર્યું હતું, જેથી રાક્ષસ કુળમાં પણ હરિભક્તનો જન્મ સંભવ થયો. આવો જ બીજો એક ઉદાહરણ છે મહાન વ્યક્તિત્વ અને જ્ઞાનના સ્વામી ગુરુ અષ્ટવક્રનો, જેમની માતા સુજાતાએ એમના ગર્ભાવસ્થા સમયે જ્ઞાન પ્રાપ્ત કર્યું, જેનાથી અષ્ટવક્ર સ્વયં રાજ ઋષિ જનકના ગુરુ બન્યા હતા. તો આ બધા દાખલાઓ ગર્ભ સંસ્કારના ફળરૂપ આપણને જોવા મળે છે. મોમિસ્ટચ પરિવાર ગર્ભ સંસ્કારનું મૂલ્ય તથા વેદો અને ઉપનિષદોમાં ઉલ્લેખાયેલું અધિકૃત જ્ઞાનનું પ્રસારણ કરે છે, જેનો લાભ વર્ષ 2005થી લાખો માતાઓએ ઉઠાવ્યો છે અને હજુ પણ ઉઠાવી રહ્યા છે. મોમિસ્ટચ પરિવાર દ્વારા પ્રસારિત ગર્ભ સંસ્કારના આ અમૂલ્ય જ્ઞાનને ફક્ત સુરત કે ગુજરાતની માતાઓ જ નહીં, અપિતુ સમસ્ત ભારત દેશના અલગ અલગ રાજ્યોથી અને વિશ્વના અલગ અલગ દેશોથી અનેક માતાઓ પ્રાપ્ત કરે છે. આ રીતે મોમિસ્ટચ વિશ્વ સ્તર પર કામ કરી રહ્યું છે. આટલું જ નહીં, પરંતુ વિશ્વ સ્તર પર ચાલતા પ્રી નેટલ એલાયન્સના કાર્યમાં ભારત દેશનું પ્રતિનિધિત્વ પણ કરી રહ્યું છે. અહીંયા ફક્ત શું ખાવું, શું કરવું, શું ન કરવું એ જ જ્ઞાન નથી અપાતું, પરંતુ કઈ રીતે એક શ્રેષ્ઠ માતા બની પોતાની પાત્રતા વધારી એક શ્રેષ્ઠ દિવ્ય આત્માને પોતાની કૂખમાં પોષવાથી લઈ બાળકના જન્મ અને એના સર્વશ્રેષ્ઠ જીવન નિર્વાહ સુધી સંપૂર્ણ જ્ઞાન તેના વૈજ્ઞાનિક, આધ્યાત્મિક અને વ્યવહારિક કારણો સાથે પ્રદાન કરવામાં આવે છે. જેવડું પણ બાળક હોય ને, એને જીવનલક્ષી શિક્ષણ આપે. તમારું બાળક 1 વર્ષનું છે, 2 વર્ષનું છે, જે મતલબ 12 મુદ્દા નથી કહેવાના ને, એ જ હું તમને કહેવાની છું. જીવનલક્ષી શિક્ષણ આપો, આ બહુ જરૂરી છે. તો નાનપણથી તમારું છોકરું જે ઉંમરનું છે એ ઉંમર પ્રમાણે એને ઘરના દરેક કામમાં ઇન્વોલ્વ કરો. એ છોકરો છે કે છોકરી મેટર નથી કરતું, એ છોકરાથી વાસણ નહીં ધોવાય, છોકરાથી પોતા નહીં મરાય, છોકરાથી રસોઈ નહીં કરાય, બરાબર? બધાની ઉંમર, બધાના બાળકોની ઉંમર અલગ. વર્ષનું બાળક થાય એટલે ચાલતું થઈ જાય, દાદા દાદી પાણીનો ગ્લાસ આપી શકે, સમજાય છે? 1 વર્ષનું બાળક થાય વસ્તુઓ જગ્યા પર મૂકી શકે, 2 વર્ષનું બાળક થાય નાનકડી સાવણી આપો તો એ વાળી શકે,
પાંચ વર્ષનું બાળક થાય તમે એને રોટલી બનાવવા આપો ને ગોળી શકે એને ગેસ પાસે ન લઈ જઈ શકીએ એ આપણને ખબર જ હોય કે આ ઉંમરનું બાળક પણ આપણને એને આપતા નથી એવું કહેવાય કે 12 વર્ષ 15 વર્ષ સુધીમાં જે ગળતર જે સ્પીડ આવી જવાની હોય ને આવી જાય પછી કાંઈ આવે માતાનું આચરણ વિચરણ બાળકમાં સ્પષ્ટ રૂપે જોઈ શકાય છે માટે અહીં માતાને શ્રેષ્ઠ બનવાનું પ્રોત્સાહન તથા માર્ગદર્શન મળે છે આટલું જ નહીં વિઝ્યુઅલાઇઝેશનથી લઈ દિનચર્યા સાત્વિક આહાર વિચાર આચાર ધ્યાન પ્રાણાયામ પ્રાર્થનાઓ સંગીત વાંચન એવા બધા જ આયામોનું સંપૂર્ણ જ્ઞાન પ્રાપ્ત થાય છે માતાને તકલીફ થાય અથવા નેગેટિવ વિચારો આવે ત્યારે એને હર ક્ષણે મમીસ્ટ જ પરિવારના સભ્યો મદદ કરવા માટે તત્પર રહે છે આ મારું બીજું ઘર છે મારી મતલબ આ લાસ્ટ ટાઈમ વખતે ભી જ્યારે મને મતલબ એ બાળક મારું જલ્દી આવી ગયું હતું તો હોસ્પિટલ એડમિટ કરી હતી તો ભી મેં મેમને ફોન કર્યો હતો કેમ કે એનું વજન ઓછું હતું તો મેમ કહે કે કંઈ નહીં પછી બધી જ્યારે છુટ્ટી મળી ને તો હું બીજે દિવસે પાછી અહીંયા જઈ ગઈ હતી મેમ પાસે મરમા કરાવવા અને મરમા કરાવીને હું અહીંયા જ સુઈ ગઈ હતી મેમ કે તને જે બી ફીલ થાય તો અહીંયા સુઈ શકે છે આ તારું જ ઘર છે કારણ કે અહીંયા ફક્ત ગુરુ શિષ્યની જેમ જ્ઞાનનું આદાન પ્રદાન નથી થતું અહીંયા તો જોડાય ત્યારથી જીવનના છેલ્લા ક્ષણ સુધી આ પરિવારના સદસ્યની જેમ સહર સંભાળ લેવાય છે આટલું જ નહીં પરંતુ પતિ પત્નીના સંબંધને પ્રેમમય તથા ક્લેશ રહિત બનાવવા માટેના પ્રયત્નો પણ કરાય છે કારણ કે શ્રેષ્ઠ પતિ પત્ની જ શ્રેષ્ઠ માતા પિતા બની શકે છે અને પતિ પત્નીને જીવનના કેટલાક ગૂઢ તથ્યોથી જ્ઞાનોદિત કરાવાય છે જે તેમને સર્વોત્તમ માતા પિતા બનાવી શકે જેમ કે બાળકનું માતાના ગર્ભમાં અવતરણ થાય તે પહેલાં જ પતિ પત્ની માતા પિતાની ભૂમિકામાં આવી જાય છે જે સમયે બાળકના જન્મનો વિચાર માત્ર મનમાં ઉદ્ભવે ત્યારથી તે માતા પિતા બની જાય છે આ સિદ્ધાંતને ધ્યાનમાં રાખી માતા ગર્ભધારણ કરે અને ગર્ભાવસ્થા દરમિયાન માતા પિતા તરીકે વુંબ પેરેન્ટિંગ કરાય તો શ્રેષ્ઠ બાળક જન્મે છે આ ઉપરાંત પરિવારમાં સુખ શાંતિનું વાતાવરણ સર્જાય તે માટે પણ અલગ અલગ સેમિનાર્સનું આયોજન કરાય છે આ રીતે મોમીસ્ટચ માતા બાળક
પતિ પત્નીના સંબંધ, વુંબ પેરેન્ટિંગ તથા પરિવારના વાતાવરણને શ્રેષ્ઠ બનાવવાના કાર્યો પણ સતત કરે છે. જે માતાઓને અધિક ઊંડાણમાં જવું હોય તેમને પણ લુપ્ત થઈ ગયેલું જ્ઞાન પ્રામાણિક રીતે અપાય છે અને એ માતાઓને જીજાબાઈની જેમ શ્રેષ્ઠ બનાવાય છે. આ ઉપરાંત માતાના સંપૂર્ણ સ્વાસ્થ્ય માટે મર્મ ચિકિત્સા, મેરુ સ્પંદન જેવી હીલિંગ થેરાપીસ, લાઈફ સપોર્ટિંગ સેમિનાર્સ, યોગા અને ફિઝિયોથેરાપી દ્વારા માતાના સ્વાસ્થ્યની સંભાળ અને માતાના જ્ઞાન માટે લાઇબ્રેરીની સુવિધા અને સમાજમાં અલગ અલગ વિષયોની જાગૃતિ માટે અનેક પ્રકારના અવેરનેસ પ્રોગ્રામ્સ દ્વારા દિવ્ય વિશ્વ નિર્માણમાં પોતાનું યોગદાન પણ મોમિસ્ટર્સ પરિવાર આપી રહ્યું છે. અને આશ્ચર્યની વાત તો એ છે કે આટલા વર્ષમાં આજ સુધી એક પણ માતા કે તેના પરિવારને અસંતુષ્ટિ નથી થઈ. આ જ પ્રમાણ છે મોમીસ ટચથી અપાતા ગર્ભ સંસ્કારના અધિકૃત જ્ઞાનનું. ગર્ભ સંસ્કાર પ્રાપ્ત કરેલ બાળક તેજસ્વી, વિવેકવાન, સંવેદનશીલ, સાહસી, કુદરત પ્રેમી, કલા પ્રેમી, ઉત્સાહી અને આવા ઘણા સકારાત્મક ગુણોથી સિંચિત હોય છે. મોમીઝ ટચનું એક મહાન ઉદ્દેશ્ય છે સારા સમાજનું નિર્માણ કરવું. જે જ્ઞાન આપણા શાસ્ત્રોમાં છે એ પ્રદાન કરી બધાની ગર્ભાવસ્થા સુખમય અને સારી થાય તે જ હેતુ છે. માટે આ સમયમાં પ્રચલિત અલગ અલગ સોશિયલ મીડિયા જેમ કે યુટ્યુબ, ઇન્સ્ટાગ્રામ વગેરે પર જ્ઞાનના વિડીયોઝ, ઇમેજીસ અપલોડ કરાય છે, જેનાથી એવી માતાઓને પણ લાભ મળે છે જે આ પરિવાર સાથે નથી જોડાયા. જેનું ઉદ્દેશ્ય આટલું મહાન હોય ઈશ્વરના આશીર્વાદ એમના પર સદા રહે છે. આ ઉપરાંત મોમીઝ ટચ મુખ્યત્વે 5 સ્તંભો પર કામ કરી રહ્યું છે. પહેલું, ગર્ભાવસ્થા પહેલા અને ગર્ભાવસ્થા દરમિયાન ગર્ભ સંસ્કારનું પ્રચાર કરવું. તો એ લોકો નાવા માટે ગયા તો અરુંધતી માતાએ કિનારા પર કમળ મૂક્યા, પાછા આવ્યા તો એ કમળ ત્યાં નહીં હતા. એટલે અરુંધતી માતાએ કીધું કે મારા કમળ કોઈકે ચોરી કરી છે. એટલે બ્રાહ્મણો એવું કીધું, અમે નથી લીધા. તો કે ના, શપથ લો. તો એ લોકોએ શું શપથ લીધા બધા બ્રાહ્મણોએ, કે જો માતાના કમળ અમે લીધા હોય તો સંધ્યા વંદના ન કરવાથી બ્રાહ્મણને જેવું પાપ લાગે એવું પાપ અમને લાગે. તો બ્રાહ્મણે કીધું, અમે શપથ લીધા, હવે તમે લો, કદાચ તમે જ ઉપાડી લીધા હોય, ખોટું મારા માથે માંગતા હોય. બરાબર. તો અરુંધતી માતાએ શું શપથ લીધા, ધ્યાનથી સાંભળજો. એક કનિષ્ઠ બાળક આ દુનિયામાં આપવાથી જે પાપ લાગે એ પાપ મને લાગે જો મેં મારા કમળ છુપાડ્યા. બીજું, ગર્ભાવસ્થા પછી બાળકના જન્મ થયા પછી બાળકની તથા માતાની સાર સંભાળ કઈ રીતે રાખવી તેનું જ્ઞાન પ્રસાર કરવું. ત્રીજું, કિશોરા વયની છોકરીઓ માટે અલગ અલગ કાર્યક્રમોનું આયોજન કરવું. ચોથું, આપણા ભારત દેશની સંસ્કૃતિનું પ્રચાર અને પ્રસારણ કરવું તથા લુપ્ત થઈ ગયેલા આપણા અમૂલ્ય જ્ઞાનને ફરી ઉજાગર કરવું. અને પાંચમું સ્તંભ છે, કુદરતના માટે લોકોના મનમાં પ્રેમ ઉત્પન્ન કરી કુદરત પ્રતિ કૃતજ્ઞતાનો ભાવ ઉત્પન્ન કરવો. માતા પિતા બનવું તે તો ભગવાનનું એક અમૂલ્ય વરદાન છે. ગર્ભ સંસ્કારનું આ અમૂલ્ય જ્ઞાન આપણને એક શ્રેષ્ઠ અને સારા માતા પિતા બનવામાં મદદરૂપ થાય છે. તો ચાલો આપણે સૌ આ અમૂલ્ય જ્ઞાનનો લાભ લઈએ અને એક પ્રેમમય દિવ્ય સમાજ બને તે માટે યોગદાન આપીએ. ગર્ભ સંસ્કાર કો લેકે બહોત સારી મિથ્સ હૈ, રાઈટ? તો પહેલે હમ યે દેખ લેતે કે હમ ઉસ મિથ્સ મે ના ફસે કે અગર હમ યે કર રહે તો ગર્ભ સંસ્કાર કર રહે, રાઈટ? કઈ લોગ માનતે હૈ કે ગર્ભ સંસ્કાર કો યજ્ઞ હૈ કે વો પૂજા યા વો યજ્ઞ એક બાર કરવા લિયા તો હમારા ગર્ભ સંસ્કાર હો ગયા. તો ગર્ભ સંસ્કાર કોઈ પૂજા નહીં હૈ, કોઈ યજ્ઞ નહીં હૈ. હા, ગર્ભ સંસ્કાર કા એક ભાગ, ગર્ભ સંસ્કાર હૈ ના, વો જૈસે ઉસકે ભી બહોત સારે પહેલુ હૈ ઉસકા આધ્યાત્મિક, જૈસે શરીર મન હૃદય આત્મા, તો એ ચારો પે જો કામ કરતા હૈ વો ગર્ભ સંસ્કાર હૈ, રાઈટ? તો ઉસમે સે એક યજ્ઞ હૈ સહી, લેકિન યસ, કિસી કો મેરા આવાઝ બ્રેક હોકે આ રહી હૈ, ઓલમોસ્ટ સબકો ક્લિયર સુનાઈ દે રહી હૈ ના આવાઝ?
यस, तो जो भी आईफोन करते हैं आप अपना नेटवर्क एक बार चेक कर लीजिए प्लीज। तो गर्भ संस्कार वो कोई यज्ञ नहीं है, राइट? आपने मानो कि गर्भधारण से पहले कोई यज्ञ कर दिया या तो गर्भधारण के बाद एक बार यज्ञ कर लिया, और अगर हम ये मानते हैं कि हमारा गर्भ संस्कार हो गया तो ये मिथ है। गर्भ संस्कार कोई पूजा नहीं है कि गर्भ संस्कार इतना इतना पूजा कर लो, इतने मंत्र चैंटिंग कर लो, ये स्त्रोत्रम पढ़ लो तो आपका बच्चा ऐसा आ जाएगा, तो ऐसा भी नहीं है। गर्भ संस्कार सिर्फ योगा नहीं है। कई लोगों को ये मिथ है कि अगर हम लोग रेगुलरली योगा कर रहे हैं मतलब हम गर्भ संस्कार कर रहे हैं, तो गर्भ संस्कार योगा भी नहीं है। गर्भ संस्कार मतलब सिर्फ ध्यान करना भी नहीं है। गर्भ संस्कार मतलब सिर्फ प्राणायाम करना भी नहीं है। आप सिर्फ अच्छा डाइट ले रहे हो तो वो भी सिर्फ गर्भ संस्कार नहीं है। तो ये सारा गर्भ संस्कार का पार्ट है, लेकिन कोई एक गर्भ संस्कार नहीं है। मानो कि ये मेरी उंगली डॉक्टर शीतल लाठिया नहीं है, ये हेड डॉक्टर शीतल लाठिया नहीं है, ये चेस्ट डॉक्टर शीतल लाठिया नहीं है, लेकिन सबको मिला दो तो डॉक्टर शीतल लाठिया बन जाते हैं। ऐसे ही इन सबको मिला के गर्भ संस्कार होता है। वो एक एक पार्ट से हमें संतुष्ट नहीं हो जाना है कि मैं तो रोज अधिष्ठान करती हूँ, मैं रोज अनुष्ठान करती हूँ, मैं रोज यज्ञ करती हूँ, इसका मतलब मैं गर्भ संस्कार कर रही हूँ, तो ये अधूरा है। और फिर ये 9 months रिवर्सिबल नहीं है। बच्चे ने एक बार अवतरण कर लिया तो कर लिया, राइट? तो गर्भ संस्कार एक होलिस्टिक अप्रोच है। होलिस्टिक अप्रोच मतलब उसके अंदर सब कुछ समाविष्ट है। ओके, अगर स्टेप बाय स्टेप हम देखें प्री प्रेगनेंसी से, राइट, क्योंकि इसमें प्री प्रेगनेंट और प्रेगनेंट मदर दोनों है, तो अगर प्री प्रेगनेंसी से देखें, ओके, एक जन हाथ ऊपर करो कौन प्री प्रेगनेंट है जिसको अभी प्लानिंग करना बाकी है। यस, ओके, पिनल जी, पिनल, यस, ब्लू टी शर्ट, राइट, ओके, पिनल का प्लानिंग बाकी है, राइट? तो पिनल को अगर आज से इस सेमिनार के बाद गर्भ संस्कार फॉलो करना है तो पिनल क्या करेगी? तो सबसे पहले पिनल अपने आप को इवेल्युएट करेगी कि मैं कैसी हूँ, खुद को पूछो कि मैं कैसी हूँ, और फिर पिनल क्या करेगी, अपने अंदर वो सारे नेगेटिव या तो वो सारी वीकनेसेस जो वो नहीं चाहती कि अपने बच्चे के अंदर आए उसका वो लिस्ट बनाएगी। वो अवेयर होगी अपने अंदर जो भी नेगेटिव है उसके प्रति जो उसे अपने बच्चे में नहीं चाहिए, राइट? फिर पिनल क्या करेगी, ये मैं जो बोल रही हूँ ना वो वन डे प्रोसेस नहीं है, वो एक बार में नहीं आएगा। हाँ, आज पिनल रात को बैठ के होमवर्क कर सकती है कि मेरे अंदर गुस्सा है, मेरे अंदर द्वेष है, मेरे अंदर अंधेरे का डर है, तो बहुत सारी बातें उसे आज याद आएगी कि ये मुझे मेरे बच्चे में नहीं चाहिए। लेकिन हर दिन उसे अवेयर रहना है अपने वाणी के प्रति, वर्तन के प्रति, विचार के प्रति, कि पूरे दिन में मेरे साथ ऐसा क्या हो रहा है, या तो मेरे अंदर क्या ऐसा है जो मैं मेरे बच्चे में नहीं चाहती। उसका पिनल क्या करेगी कि वो जो अपने बच्चे में चाहती है वो उसके अंदर लाने की कोशिश करेगी। अगर पिनल चाहती है कि उसका बच्चा उदार हो तो उसे अपने अंदर उदारता लानी है, प्रयत्न पूर्वक ऐसे काम में जुड़ना है जहां से उसके अंदर उदारता खिलती है। अगर पिनल चाहती है कि मेरा बच्चा सबको निस्वार्थ प्रेम करे तो पिनल को आज निस्वार्थ प्रेम करना सीखना है। कहाँ निस्वार्थ प्रेम करेंगे, अपने घर से ऊपर, अपने घर में अपने हस्बैंड को, अपने फैमिली मेंबर्स को तो सबको ही प्रेम करता है, लेकिन किसी और जिसको वो नहीं जानती, राइट, तो उसके प्रति वो कैसे प्रेम और करुणा के साथ कनेक्ट हो पाती है, ऐसे वो इंसिडेंट्स, ऐसे जगह पे वो शेयर करेंगी। फॉर एग्जाम्पल कि यहाँ पे हम लोग अभी लास्ट मंथ वृद्धाश्रम गए थे, ओल्ड एज हाउस, राइट,
क्यों गए थे? क्योंकि लड़कियों को निस्वार्थ प्रेम अनुभव करवाना था, करुणा का अनुभव करवाना था। तो हम लोग ओल्ड एज हाउस गए, 3 घंटे 4 घंटे हम लोग उनके साथ रहे, उसके लिए प्रोग्राम्स परफॉर्म किए, उसके साथ बातें की, उसके साथ नाच गाना किया, राइट? तो निस्वार्थ प्यार क्या होता है? अपने सास ससुर की तो हर कोई सेवा करता है, लेकिन इन लोगों की सेवा जो हमारे कोई नहीं लगते ऐसे रिलेशन में, राइट? अदरवाइज वी ऑल आर वन, लेकिन अगर हम देखें तो रिलेशन में वो हमारे कोई रिश्तेदार नहीं है, लेकिन फिर भी उसको हाथ से पकड़ के संभाल के उसको लेके जाना, उसको प्यार से पीठ पे हाथ सहलाना, उसको हाथ पकड़ के उसके साथ गरबा खेलना, तो ये प्रेम और करुणा, ये अनुभूति करनी थी। और ये 4 घंटे भी अगर मदर ने ये प्रेम और करुणा की अनुभूति की, उसके बेबी में मल्टीप्लाई होके वो आएगा। सो इन शॉर्ट, अपने आप को ऐसे इवेंट्स में, ऐसी सिचुएशन में इन्वॉल्व करो जहां पे वो भाव जो आप अपने बच्चे में चाहते हैं वो आपके अंदर कल्टीवेट कर सके, राइट? उसके बाद कई सारी बातें जो उसके हस्बैंड में है, पिनल के हस्बैंड में है, जो वो अपने बच्चे में नहीं चाहती है, तो वो अपने हस्बैंड के साथ शेयर कर सकती है कि आप भी लिखे कि आपके अंदर ऐसा क्या है जो आप अपने हमारे बच्चे में नहीं चाहते। एक बार हम अवेयर भी हो जाते हैं ना, मुझे पूरी दुनिया बोलती है कि मैडम आप बहुत गुस्सा करते हो, बहुत गुस्सा करते हो, तो मेरे गुस्से में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर मुझे एक बार एहसास हो गया कि अरे मैं तो बहुत गुस्सा करती हूँ, उस दिन से मेरा गुस्सा कम हो जाएगा। तो हमें सिर्फ अवेयर होना है कि हमारे अंदर इतना ऐसा क्या वीक है या नेगेटिव है जो हमें हमारे बच्चे के लिए नहीं चाहिए, तो उसके अंदर हमें बदलाव लाना है, राइट? दूसरा, अपने शरीर मन और हृदय से शुद्ध होना है। शरीर के शुद्धिकरण के लिए हम अपनी फिटनेस पे काम कर सकते हैं। जैसे प्री प्रेग्नेंट मदर्स के लिए फिटनेस क्या होती है, तो स्वास्थ्य, आप स्वस्थ होने चाहिए। और स्वस्थ की जो डेफिनेशन है, WHO जो विश्व स्वास्थ्य संगठन है, उसने भी यही डेफिनेशन दी है, किसी डिजीज की एब्सेंस होना वो स्वास्थ्य नहीं है। आज मुझे कोई रोग नहीं है उसका मतलब ये नहीं है कि मैं स्वस्थ हूं, लेकिन स्वस्थता की डेफिनेशन अलग है, राइट? स्वस्थता क्या है? मानो कि सोना जो है उसका शरीर बिल्कुल स्वस्थ है, आज सुबह जितनी एनर्जी से वो उठती है उसी एनर्जी से वो सो पाती है, सुबह जिस एनर्जी से उठी उसी एनर्जी से वो सो पाती है, दिन में कोई भी इमरजेंसी वर्क है शी इज रेडी। फॉर एग्जांपल फोन आता है, सोना वर्किंग है, उसे 10 बजे वर्क के लिए निकलना है, 8 बजे बाई का फोन आता है, भाभी आज मैं नहीं आ पाऊंगी, इट्स फाइन। सोना को फोन रखा और सोना को लगा कोई बात नहीं, 1 घंटे में फटाफट झाड़ू पोछा तो हो ही जाएगा, राइट? ऐसा नहीं कि फोन रख के अब सोफे पे बैठ गया, अरे यार क्या करेंगे, 10 बजे तो मुझे निकलना है, शाम को 7 बजे आगे कौन झाड़ू पोछा करेगा। उसकी बॉडी में उतनी स्टेमिना है कि वो एनी फॉर एनी इमरजेंसी शी इज रेडी। और जब सोना रात शाम को 7 बजे घर आती है तो पता चलता है सासू माँ ने 10 गेस्ट को इन्वाइट कर लिया है, तो आके भी वापस कुकिंग करना है, बट देन ऑल्सो शी इज एज फ्रेश एज शी हैज वेक अप इन द मॉर्निंग, राइट? रात को जब तक बेड में नहीं जाती शी इज फ्रेश स्माइली हैप्पी, और जैसे ही बेड में जाती है 5 मिनट में सो जाती है, जैसे ही वो सोने जाती है 5 मिनट्स में उसे बहुत गहरी अच्छे से नींद आ जाती है, और सुबह में विदाउट अलार्म उसके टाइम पे उसकी नींद खुल भी जाती है, और उठने के बाद जब वो वॉशरूम जाती है 2 मिनट में उसे संतोष हो इतना अच्छे से पेट क्लीन भी हो जाता है, तब वो सोना शरीर से स्वस्थ है ऐसा हम कह सकते हैं। सोना मन से कब स्वस्थ है? जब वो अपने आप में स्थित है, उसे कोई भी हिला नहीं सकता। बाय आए तो भी ठीक है, नहीं आए तो भी ठीक है, सासू माँ अप्रिशिएट करे तो भी ठीक है, डांट ले भी तो भी ठीक है,
बॉस ने कुछ बोला तो भी ठीक है, अप्रिशिएट किया तो भी ठीक है, आज वर्क का लोड कम है तो भी ठीक है, बहुत ज्यादा है तो भी ठीक है, राइट। तो हर स्थिति में अगर वो स्थिर है तो सोना मन से भी स्वस्थ है। सोना हृदय से भी स्वस्थ है ऐसा कब बोल सकते हैं? जब सोना के हृदय में सबके लिए प्रेम, सबके लिए करुणा है, उदारता है, तो हम बोल सकते हैं कि सोना हृदय से भी स्वस्थ है। वो जॉब पे जा रही है, उसको लेट हो रहा है, लेकिन देखते हैं कि कोई बच्चा स्कूल जा रहा था, चलते चलते किसी गाड़ी ने ठोकर लगा दी, बच्चा गिर गया, अकेला है बच्चा। सोना अपनी बाइक स्टॉप करेगी, बाइक के आकार वो स्टॉप करेगी, बच्चे को देखेगी, जरूरत पड़े तो उसको ट्रीटमेंट के लिए ले जाएगी, राइट। उसका मतलब उसका हृदय भी स्वस्थ है। वो देखती है कि उस वो कितने लोगों की मदद कर सकती है, कितने लोगों के जीवन में बदलाव ला सकती है। शी इज रेडी, शी इज नॉट थिंकिंग ऑफ हर रेस्ट, शी इज नॉट थिंकिंग ऑफ हर ओनली मनी इनकम, लेकिन वो रेडी है कुछ करने के लिए। तो उसका हृदय भी स्वस्थ है और सोना आंतरिक रूप से भी स्वस्थ है, उसकी आत्मा भी स्वस्थ है। ऐसा कब कह सकते हैं? जब मेडिटेशन करना उसकी आदत बन जाती है, इट्स एन एडिक्शन फॉर हर, कि ध्यान के बिना उसका दिन जाए ही नहीं। जैसे जो लोग नशा पता करते हैं, तो जिसका भी नशा पता है उसके बिना उसका दिन नहीं जा पाता, कहीं से भी तो वो ढूंढ के लाते हैं। ऐसे ही सोना को जब तक ध्यान नहीं होता तब तक उसे संतोष नहीं होता है, जब तक वो किसी की सेवा नहीं करते तब तक उसे संतोष नहीं होता है, जब तक वो कुछ अच्छा पढ़ नहीं लेते, अच्छी बातें नहीं सुन लेते तब तक उसे शांति नहीं मिलती है। सो दैट इज हर स्पिरिचुअल हेल्थ। तो अपने आप को पूछे, प्री प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी में भी सेम अप्लाई होता है कि क्या आपका शरीर स्वस्थ है, क्या आपका मन स्वस्थ है, क्या आपका हृदय स्वस्थ है और क्या आपकी आत्मा भी स्वस्थ है। अगर एक माँ इस चार आयाम से स्वस्थ है तभी आपका बच्चा इस चार आयाम से स्वस्थ आएगा, और ये चार आयाम पे काम करना वो बहुत लॉन्ग जर्नी है। और इसलिए हमें जब से भी अवेयरनेस आई, जब से भी पता चला, अवेयर हो जाना है, इसके ऊपर काम करना शुरू कर देना है। कैसे काम करें इस चार आयाम पे? सी, ये प्रेग्नेंट प्री प्रेग्नेंट दोनों को अप्लाई होता है, दोनों ध्यान से सुने। शरीर की स्वस्थता के लिए अपने लाइफ में फिजिकल एक्सरसाइज, वो वॉकिंग हो सकता है, स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज हो सकती है, वार्म अप एक्सरसाइज हो सकती है, एरोबिक्स हो सकता है, योग हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, जो भी आपको ठीक लगे। आपको अच्छा लगे सूर्य नमस्कार करें, आपको अच्छा लगे आसनास करें, आपको अच्छा लगे वॉकिंग के लिए जाए, आपको अच्छा लगे स्ट्रेचिंग करें, और डांस इज ऑल्सो द बेस्ट एक्सरसाइज, राइट। तो जब हम डांस करते हैं तो शरीर के साथ साथ मन भी खुश होता है, मन भी प्रसन्न रहता है। तो आप में से इसमें से जो भी करना, बहुत जबरदस्ती करना, बोरिंग वे से करना, ऐसा नहीं है। तो इसमें से आप कुछ भी कर सकते हैं, वॉकिंग कर सकते हैं, एक्सरसाइज कर सकते हैं, स्ट्रेचिंग, वार्म अप, एरोबिक्स, योग, जो भी आपको ठीक लगे। शरीर के स्तर पर, मन के स्तर पर अपने आहार के प्रति अवेयर हो जाना है, जस्ट बी अवेयर ऑफ योर फूड, राइट। जैसे हमारे फूड के तीन प्रकार है, सात्विक, राजसिक और तामसिक। तो अगर तामसिक फूड खा रहे हैं तो हमारे अंदर तमस ज्यादा है, तो हमारे अंदर गुस्सा, ईर्ष्या, द्वेष ज्यादा है। अगर राजसिक फूड खा रहे हैं तो हमारे अंदर रजस ज्यादा है, हमारे अंदर परफेक्शन है और डोमिनेंसी है, ईगो है। और अगर हमारे अंदर, हम सात्विक फूड खा रहे हैं, हमारे अंदर सत्व ज्यादा है, हमारा मन शांत है, निर्मल है, वाणी में भी निर्मलता है। तो अपने फूड के प्रति अवेयर होना है, क्योंकि जैसा अन्न वैसा मन। हम सबको बाहर का खाना अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है, लेकिन हमें ये देखना है कि बाहर का फूड बना कैसे है, बनाया किसने है। सबसे पहले अगर हम देखें कि बाहर का किसी ने रेस्टोरेंट खोला क्यों? क्योंकि आप भूखे थे, वो आपको खिलाना चाहते थे? नहीं, क्योंकि वो कमाना चाहते थे, राइट।
तो कोई आपको इसलिए खाना खिला रहा है क्योंकि वो पैसा लेना चाहते हैं आपसे, तो वो एक जो मॉनेटरी उसके वाइब्स होते हैं, राइट, कि वो पैसे वाली जो वृत्ति होती है उस वृत्ति से आपका खाना बनाना। दूसरा, उसको बहुत ज्यादा मुनाफा चाहिए, राइट, तो वो आपको हेल्दी फूड नहीं सर्व करेगा क्योंकि हमें पता है कि प्योर घी भी चाहिए तो कितना महंगा है, राइट, ऑर्गेनिक सारी चीजें कितनी महंगी मिलती है, तो वो लोग को तो मुनाफा चाहिए, वो तो ऐसी क्वालिटी लेके आएंगे जिससे उसको ज्यादा मुनाफा हो, और हमें पता है मुनाफा ज्यादा चाहिए तो क्वालिटी कम डाउन ही करनी पड़ेगी, राइट। और आजकल ऐसा नहीं कि सिर्फ क्वालिटी डाउन है, उसमें इतनी सारी मिलावट होती है, राइट, तो वो मिलावट के जो केमिकल्स है वो हमें जेनेटिक डिफॉर्मिटी तक ला सकते हैं बच्चे में, राइट। आजकल क्यों कार्सिनोमा के पेशेंट्स इतने बढ़ रहे हैं, तो वन पार्ट इज दिस फूड, अवर फूड हैबिट्स। तो बाहर का खाना एक तो प्रोफेशनलिज्म के साथ बना है, दूसरा उसमें बहुत ज्यादा मिलावट है और उसकी क्वालिटी भी अच्छी नहीं होती है, और तीसरा वो तामसिक है, उसमें इतने सारे मरी मसाले डाले हुए तले हुए हैं, उसमें फर्मेंटेशन है। और ये फूड मैं नहीं बोल रही हूँ कि आप आज से छोड़ दो, लेकिन सिर्फ ऑब्जर्व करना शुरू करें, छोड़ना मैं नहीं बोलूंगी, जबरदस्ती कुछ भी नहीं करना है, लेकिन आज के बाद सिर्फ ऑब्जर्व करना, जैसा जैसा अन्न वैसा मन, वैसे ही जैसा मन वैसा अन्न, बनाने वाले के भाव कैसे है वो भाव आप में भी ट्रांसफर होते हैं, राइट। आज इतने सालों की स्पिरिचुअल जर्नी के बाद कोई भी फूड अगर किसी के भी घर जाता है, किसी के भी घर जाते हैं, खाना पड़ा किस भाव से बना है ना, तुरंत पता चल जाता है, एक ही निवाला मुंह में रखते ही पता चल जाता है कि बनाने वाले का भाव खिलाने का था या जबरदस्ती बनाया है, हमारा फूड उसके लिए बर्डन है या तो उसके लिए खुशी की बात है। तो जैसा मन वैसा अन्न, तो वहां पे जो शेफ है वो आपको कोई बहुत प्यार से, जैसे घर में आपकी माँ या सासू माँ या खुद बनाते हो एक भाव से, इस फूड से मेरा नरिशमेंट होना चाहिए, मेरे परिवार का नरिशमेंट हो, ऐसे कोई भाव उनको, वो तो देखते हैं कितने बजे, अच्छा इतने बजे मेरे जाने का टाइम, अरे मैं रोटियां नहीं पकाऊंगा, वो आप बना लेना, मेरा जाने का टाइम हो गया। और अगर आप शादी में कैटरस एरिया में जाएंगे ना, आपको पता चलेंगे वो जो सारी लेडीज होती है वेजिटेबल कट करते हैं, आटा गूंथते हैं, कितना झगड़ते, और जैसे ही खाना खत्म होता है सब कुछ इकट्ठा करके अपने घर पे लेके जाना, मतलब वो लोग, वो झगड़ा, वो उनके नेगेटिव वाइब्स, वो सारा उस फूड में होता है, राइट। तो मैं सिर्फ आपको अवेयर कर रही हूँ, आप सिर्फ देखना अपने आप को, मन को, जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था, कहीं पे भी आपने बाहर खाना खाया, रेस्टोरेंट में खाया, रिसोर्ट में खाया, या तो किसी शादी वादी या फंक्शन में खाया, वो खाए चाहे कितना भी अच्छा कैटरस ना हो, फेमस कैटरस ना हो, खाना खाने के बाद घर पे आके 5-10 मिनट पे, 10 मिनट आंखें बंद करके अपने भावों को देखना, और 2 दिन के बाद जब घर पे प्यार से खाना बनाए वो खाना खाने के बाद अपने भावों को देखना, अगर आप इसको कोरिलेट कर पा रहे हो, आपको लगता है कि हाँ शीतल मैम जो बता रहे थे वो सही है, तो थोड़ा अवेयर हो जाना, इमिडिएटली बंद करने की जरूरत नहीं है, लेकिन धीरे धीरे आप कम कर सकते हैं, अपने मन को धीरे धीरे वहां से डाइवर्ट करना है, उसे रिस्ट्रिक्शन नहीं देना है, बिकॉज वॉट एवर यू रेजिस्ट इट विल परसिस्ट। पिज्जा नहीं खाना है, नहीं खाना है, नहीं खाना, पिज्जा यहीं पे रहेगा, जब तक नहीं मिलेगा और कुछ सूझेगा ही नहीं, तो ऐसा मत करें। लेकिन पूरा पिज्जा खा लेते थे ना, आज क्या करें, घर से थोड़ा खाना खाके जाए, फ्रूट खाके जाए, फिर जाए पिज्जा खाने, कोई बात नहीं, ताकि आप पूरा नहीं खा पाएंगे, आधा खाएंगे, फिर नेक्स्ट टाइम जाते क्या करेंगे, 75% घर पे खाना खाके जाए, फिर 2 पीस पिज्जा के खाए, धीरे धीरे उसको कम करें, ताकि आपकी प्रेगनेंसी रुकने तक या तो 9 मंथ्स खत्म होते होते भी एटलीस्ट आप उसे कम कर पाए। तुरंत कम कर पाते बहुत अच्छी बात है, नहीं कर पाते कोई बात नहीं, अपने साथ जबरदस्ती मत करना, राइट। तो मन को स्वस्थ रखने के लिए सबसे पहले अपने फूड के लिए हमें अवेयर होना है, उसके लिए बाहर का खाना बंद करना है, और घर के खाने में हमें
मैदा है, सफेद अपना जो शक्कर है और नमक है, उसको बंद करना है, उसे रिप्लेस करना है। सेंधा नमक अच्छा है हमारे लिए, मैदे की जगह पे सूजी हम रिप्लेस कर सकते हैं, और अपना जो व्हाइट पॉलिश शुगर है उसको हम खड़ी शक्कर से या मिश्री से या तो जो जगरी पाउडर आता है उससे हम रिप्लेस कर सकते हैं, राइट। तो घर पे भी सात्विक खाना खाए, बहुत ज्यादा तली हुई और फर्मेंटेशन वाली चीजें ना खाए क्योंकि वो डाइजेस्ट होने में डिफिकल्ट होता है, राइट। बहुत अच्छा है लाइव फूड्स खाना, लाइव फूड्स मतलब वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स। हाँ, आजकल वो भी थोड़ा डिफिकल्ट है क्योंकि सभी जगह पे मिलावट है, राइट, लेकिन फिर भी वो लाइव है तो वो हमें इतना नुकसान नहीं करेगा जितना ये जंक फूड, फास्ट फूड और टिन पैकेट फूड हमें नुकसान करते हैं। तो घर का खाना खाए, सात्विक फूड खाए, आपके लिए पम्पकिन बहुत अच्छा है, चाहे आप प्लानिंग कर रहे हो या प्रेग्नेंट हो, राइट। मुझे याद है मेरे डॉक्टर ने मुझे बिफोर कंसेप्शन 1 ईयर तक पम्पकिन खिलाया था जस्ट टू इम्प्रूव द सत्व। वो हमारी प्राण ऊर्जा को बढ़ाता है, हमारे अंदर सात्विकता को बढ़ाता है, राइट। पम्पकिन के बारे में डिटेल्स और उसकी रेसिपीज हमने ऑलरेडी यूट्यूब पे शेयर की है। डॉक्टर जिगीशा प्लीज यूट्यूब चैनल का लिंक आप ग्रुप में शेयर कर देना, तो उसके प्लेलिस्ट में आप प्रेगनेंसी और फूड एक्सेस करेंगे ना तो आपको प्रेगनेंसी फूड की काफी सारी रेसिपीज भी मिल जाएगी, और पम्पकिन क्यों खाना है, उसके क्या बेनिफिट्स है ऑलरेडी मैंने उस वीडियो में शेयर किया है, तो हम उसमें यहाँ पे टाइम इन्वेस्ट नहीं करेंगे। तो मन के लिए, फूड के लिए हमें अवेयर होना है। उसके बाद हृदय, तो हृदय को खोलने के लिए सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है ग्रेटिट्यूड, कृतज्ञता, राइट। जैसे जैसे हम कृतज्ञता प्रैक्टिस करते हैं, जो भी ईश्वर ने दिया है, आजकल हम कैसा जीवन जी रहे हैं पता है, जो नहीं है ना उसकी कंप्लेन कर रहे हैं, राइट। तो मोस्टली हमारी लाइफ कंप्लेन मोड में चल रही है, तो हम क्या आदत डालेंगे कि ईश्वर ने हमें जो भी दिया है उसके लिए ग्रेटफुल हो जाएंगे। जस्ट बी ग्रेटफुल फॉर वॉट एवर यू हैव, राइट, हर छोटी छोटी चीजों के लिए। और उसे लिखना है, अपना एक ग्रेटिट्यूड बुक बनाना है और लिखना है कि आप जिसके भी लिए ग्रेटफुल है, और अपने इमोशंस के साथ लिखना है, राइट। तो जितना ग्रेटिट्यूड हमारे अंदर बढ़ेगा उतना हम लोग ज्यादा पॉजिटिव होते जाएंगे, और जितना ग्रेटिट्यूड बढ़ता है ना उतना हम दुखी कम होते हैं, क्योंकि जो भी ग्रेटफुलनेस की फीलिंग में जीते हैं उसके लाइफ से दुख कम होते जाते हैं, राइट। क्योंकि फिर कंप्लेन कम हो जाती है, एक्सपेक्टेशन कम हो जाती है। तो अपने हृदय को एक्सपांड करने के लिए, अपने हृदय के भावों को एक्सपांड करने के लिए फर्स्ट हम प्रैक्टिस कर सकते हैं कृतज्ञता। उसके बाद निस्वार्थ सेवा, दूसरों के लिए ऐसा कुछ करें कि जिसमें आपका कोई स्वार्थ नहीं है। आप आज इस सेमिनार से जुड़े हैं, किसी ने आपको फोन करके बताया, किसी ने आपको मैसेज करके बताया, किसी ने आपको इंसिस्ट किया कि आप ये सेमिनार एक बार जरूर अटेंड करें, राइट। उसका क्या स्वार्थ था इसमें? कुछ नहीं। यहाँ से ना तो कोई फीस ली जा रही है अभी आपसे, ना तो उसमें से उसे कोई डिस्काउंट मिलने वाला है, लेकिन फिर भी उसने एफर्ट लगाए। क्यों? क्योंकि वो भी चाहते थे कि उसे जो मिला वो आपको भी मिले। उसका सिर्फ उसका बच्चा अच्छा नहीं आए, आपका भी बच्चा अच्छा आए, राइट। तो ऐसे कोई भी निस्वार्थ काम जो हमें करने हैं वो हमारे हृदय को एक्सपांड करता है। और जब भी हम कुदरत के साथ होते हैं, प्रकृति के साथ होते हैं, तब हमारे एग्जिस्टेंस का एक्सपेंशन होता है। तो प्रकृति के साथ रहना, जो भी आपको अच्छा लगता है, आपको नदी अच्छी लगती है तो नदी के साथ रहे, आपको पेड़ पौधे अच्छे लगते हैं तो पेड़ पौधों के पास रहे, आपको जो भी अच्छा लगता है और रोज कुछ समय प्रकृति के साथ बिताए, राइट। आपके घर में गार्डन है तो गार्डन में बैठे, खुले आकाश के नीचे बैठे, उगते हुए सूरज को देखे, डूबते हुए सूरज को देखे, गार्डन में जाए, पेड़ पौधे को देखे, सुबह शाम उड़ते पंछियों को देखे, और
नदी के किनारे जाके बैठे, बहती नदी को देखे, समंदर के किनारे जाके बैठे, उसकी लहरों को देखे, उसकी अनंतता को देखे, उसकी विशालता को देखे। और खुला आकाश तो हम हर कोई अपने घर से देख सकते हैं, अपने विंडो से, अपने टेरेस पर से, राइट। तो जैसे भी जिस भी तरीके से आप अपने प्रकृति के साथ कनेक्ट होते हैं, धीरे धीरे अपने अंदर एक्सपांशन होना शुरू हो जाता है। उसके बाद अपनी आत्मा को कैसे एक्सपांड करें, तो अपने आत्मा का जो खोराक है वो अगेन सेवा। हमें संतुष्टि तब ज्यादा मिलती है जब हम किसी की सेवा करते हैं। हम लोग एज ए ट्रीटमेंट भी इसे यूज करते हैं, एज ए ट्रीटमेंट टूल, राइट। कि कभी किसी की एनर्जी इतनी श्रिंक होती है और किसी भी तरह से हम उसकी प्राण शक्ति को नहीं बढ़ा सकते, तो हम उसे बोलते हैं कि सेवा करो, राइट। और जैसे ही वो सेवा के काम में जुड़ते हैं, अपने आप उसकी प्राण शक्ति, उसकी लाइफ फोर्स एनर्जी एक्सपांड होना शुरू हो जाती है। तो अपना इंटरनल डेवलपमेंट, मेडिटेशन सिर्फ फर्स्ट टूल, मेडिटेशन करना है, लेकिन सिर्फ मेडिटेशन नहीं करना है। बिकॉज जब आप मेडिटेशन कर रहे हो, आंखें बंद करके एक कोने में बैठे और आप आपकी एनर्जी एक्सपांड कर रहे हो। जब आप सेवा कर रहे हो तो किसी की लाइफ में भी कंट्रीब्यूट कर रहे हो और अपनी एनर्जी भी एक्सपांड कर रहे हो। तो ये विन विन सिचुएशन में काम होता है। जब हम मेडिटेशन करते हैं तो खुद का फायदा होता है, सिर्फ हमारी एनर्जी एक्सपांड हुई। लेकिन जब हम सेवा करते हैं तो दोनों साथ में होता है, सामने वाले को भी, हम उसकी लाइफ में भी हमने कंट्रीब्यूट किया और हमारी एनर्जी को भी हमने एक्सपांड किया। तो मेडिटेशन भी करें और उसके साथ साथ सेवा भी करें, राइट। और थर्ड इज सत्संग। सत्संग मतलब बैठ के ताली बजाना, भजन गाना, वो ही सिर्फ सत्संग नहीं है। सत्संग मतलब हर एक अच्छी चीज का संग। वो कोई व्यक्ति हो सकता है, वो कोई बुक हो सकती है, वो कोई म्यूजिक हो सकता है, वो प्रकृति भी हो सकती है, वो सिर्फ मंदिर भी हो सकता है, वो कोई मूर्त भी हो सकती है, वो आपकी बेस्ट फ्रेंड भी हो सकती है, आपके गुरु भी हो सकते हैं, जिसके साथ बैठ के आपको लगता है कि आपके अंदर कुछ फैल रहा है, वो हमेशा ही सत्संग है। तो अपने शरीर, मन, हृदय और आत्मा को नरिश करना है। जब आप बेबी प्लान करते हो तो एक अवेयरनेस के साथ वासना से ऊपर उठ के एक श्रेष्ठ आत्मा का आह्वान करना है। जब हमारी प्रेगनेंसी रुकती है, जब हमें प्रेगनेंसी के न्यूज मिलते हैं, तो उसे सेलिब्रेट करना है, उस सोल को हैप्पीनेस के साथ, खुशी के साथ इस दुनिया में वेलकम करना है, और फिर 9 मंथ्स तक उस सोल की जर्नी को एंजॉय करना है। जस्ट बी ग्रेटफुल कि एक डिवाइन सोल आपके अंदर है, राइट। और उसकी पवित्रता को, उसकी दिव्यता को महसूस करना है। प्रेगनेंसी में हमारी ऑरा बहुत चेंज हो जाती है, क्योंकि आपके अंदर एक डिवाइन सोल है, राइट। तो जो ऑरा फोटोग्राफी होती है ना, तो अगर वो फोटोग्राफी आप देखेंगे ना, तो आपको भी बताएंगे भी नहीं कि ये प्रेग्नेंट लेडी की फोटोग्राफी है। तो सभी लेडी 55 से लेके ओल्ड एज तक फीमेल के फोटोग्राफ है ना, तो आई एम श्योर कि जो सबसे आपको अच्छी लगेगी ना फोटोग्राफी, वो फोटोग्राफी प्रेग्नेंट लेडी की। इतने ब्यूटीफुल कलर्स होते हैं जिसके कलर के मैं नाम भी नहीं बता सकती आपको, क्योंकि वो फिजिकल वर्ल्ड में ऐसे कलर्स भी नहीं है जो सिर्फ वो फोटोग्राफी में दिखते हैं अपनी ऑरा के, बिकॉज दे आर डिवाइन कलर्स, राइट। तो वो व्हाई दिस ऑरा चेंज इन वुमन्स लाइफ, बिकॉज अंदर एक डिवाइन सोल है, राइट। तो प्रेगनेंसी में कंप्लेन ना करें कि प्रेगनेंसी जब से रुकी है तब तक वॉमिट हो रही है, जब से प्रेगनेंसी रुकी है तब तक तब से मुझे खाना अच्छा नहीं लगता है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, क्योंकि वी आर डिसअपॉइंटिंग दैट सोल, राइट। बच्चे को क्या लगता है कि कैसा मेरी माँ को मैं कितना प्रॉब्लम दे रहा हूँ, मैं मेरी माँ को कितना परेशान कर रहा हूँ, तो हम ऐसा नहीं करेंगे, हम कंप्लेन नहीं करेंगे। फॉर एग्जाम्पल कि अंकिता रावडिया और रुषिता खोखर, ये दोनों अभी मुझे स्क्रीन पे दिख रहा है, और रुषिता अंकिता के घर जाती है बिकॉज वो उसकी बेस्ट फ्रेंड है।
लेकिन अंकिता उसके हस्बैंड को बता रही है, उसे नहीं पता रुचिता सुन रही है, अंकिता उसके हस्बैंड को बता रही है, हाँ वे ठीक छे, मैं जब कॉलेज में पढ़ती थी तब वो मेरी बेस्ट फ्रेंड थी, लेकिन ऐसे थोड़ी कोई आ जाता है, फोन करके आना चाहिए ना, अभी देखो मेरा जॉब का टाइम, आप सबका संभालना, और वो पूरे दिन घर पे रहते हैं, उसका भी मुझे मैनेज करके जाना पड़ता है, राइट, वो आई है तो मेरा सब लेट हो रहा है, मेरा ये भी एक्स्ट्रा वर्क भी नहीं हो रहा। यू जस्ट इमेजिन कि अगर अंकिता उसकी बेस्ट फ्रेंड के बारे में ये बोल रही है कि उसको अभी अंकिता रुषिता की वजह से क्या क्या कंप्लेन हो रही है, रुषिता क्या महसूस करेगी? रुषिता यू जस्ट इमेजिन कि आपको क्या महसूस होगा, आप शेयर कर सकते हो कि अगर सही में आप अंकिता के घर गए और अंकिता आपको ये बता रही है तो आपको क्या फील होगा, आप कैसा महसूस करेंगे? अरे આપણે ટાઈમ બગાડ્યો, આપણે આપણે ક્યાં આવ્યા એમ થાય ને આપણે? યસ, મેં ઇસકે ઘર ક્યું આવી, ક્યું આવી? યસ, આપણે તો ખુશી ખુશી થી ગયા હોય ને, એને એમ થાય કે આ મારો ટાઈમ બગાડ્યો છે। મેં તો કેટલી ખુશી સે આવી હતી ઓર ઇસકો તો લગતા હે મેરા ટાઈમ વેસ્ટ કર રહી હે, રાઈટ? યુ જસ્ટ ઇમેજિન ધ સેમ સિનારિયો વિથ ધ બેબી, રાઈટ? પ્રેગ્નન્સી હે, ફર્સ્ટ 3 મંથ્સ આપને આપકે બોડી કો એક અલગ બોડી કો સંભાળના હે, राइट? तो उसके लिए उसे भी काफी एडजस्टमेंट करने पड़ते हैं। लेकिन आप जब कंप्लेन करते रहते हो ना, अपनी फ्रेंड को बताते रहते हो कि खुशी बोलती है जब से प्रेगनेंसी रही ना कभी आज तक लाइफ में हेडेक नहीं हुआ, लेकिन ये जब से प्रेगनेंसी रही ना हेडेक ही हो रहा है, राइट? तो ऐसे जितनी कंप्लेन करते ना, वो सोल क्या फील करता है? अरे मैं तो मेरी माँ को कितना परेशान करता हूँ, राइट? वो बच्चा अच्छा महसूस नहीं करता है। सो डोंट कंप्लेन, जस्ट एक्सेप्ट इट कि आपकी प्रेगनेंसी है तो 3 महीने तक ये होने वाला है, और ये कोई डिजीज नहीं है, आपका बॉडी अडप्ट हो रहा है उस नई सोल को एडजस्ट करने में, उसे जगह देने में, राइट? तो जैसे आप शादी करके आए, आपको टाइम लगा घर में एडजस्ट होने में, तो वैसे शरीर को टाइम लगेगा उस नए पात्र को एडजस्ट करने में, लेकिन हम कंप्लेन नहीं करेंगे, वो बच्चा अच्छा फील नहीं करता है, राइट? और हम खुश रहेंगे, खुश करने के हमें खुश रहना है। दुनिया कैसी भी है, हमारा परिवार कैसा भी है, हमारे हस्बैंड भी कैसे भी है, वो कोई मैटर नहीं करता 9 मंथ्स के लिए। 9 मंथ्स के लिए एज अ मदर सिर्फ और सिर्फ आपकी एक ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बी हैप्पी, राइट? एंजॉय करो अपनी प्रेगनेंसी को। कैसे एंजॉय कर सकते हैं आप, क्या कर सकते हो अपनी प्रेगनेंसी को एंजॉय करने के लिए, राइट? डू सम फिजिकल एक्सरसाइज आफ्टर 3 मंथ्स, जब तक 3 महीने खत्म नहीं होते बहुत ज्यादा एक्सरसाइज फिजिकल एक्सर्शन नहीं करना है, लेकिन 3 महीने के बाद हम लोग रेगुलर वॉकिंग एक्सरसाइज योग प्राणायाम वगैरह कर सकते हैं। तो थोड़ा बहुत एक्सरसाइज किया प्री प्रेग्नेंट और प्रेग्नेंट मदर के लिए अच्छा है सेल्फ मसाज, और वो भी ब्लैक तिल ऑयल से। अगर ब्लैक तिल ऑयल से हम मसाज करते हैं तो हमारा वायु बैलेंस रहता है, और प्रेगनेंसी और प्लानिंग में वायु बैलेंस होना आयुर्वेदा के रेफरेंस से बहुत अच्छा है, बिकॉज जब वायु इम्बैलेंस होता है तो ना तो प्रेगनेंसी रुकती है, और अगर रुक भी गई है तो भी उसमें कॉम्प्लिकेशन होता है अगर वायु इम्बैलेंस होता है, राइट? प्रेगनेंसी में स्पॉटिंग होना, ब्लीडिंग होना, विदाउट एनी रीजन मिसकैरेजेस हो जाना, तो उसके लिए आयुर्वेदा साइंस क्या बोलता है? वायु इम्बैलेंस। अपान वायु इम्बैलेंस होता है तो ये सारे कॉम्प्लिकेशन होते हैं। और अपने शास्त्र में ब्लैक तिल ऑयल का रेफरेंस है कि जब ब्लैक तिल ऑयल से प्री प्रेग्नेंट और प्रेग्नेंट मदर अपने आप मालिश करती है तो वो जो मालिश है ब्लैक तिल ऑयल से, उसका वायु सेटल रहता है। मालिश क्यों करना है, किस डिरेक्शन में करना है, उसकी डिरेक्शन होती है, ऐसे हेफाजार्ड नहीं कर सकते, राइट? उसके वीडियोस हम आपसे ग्रुप में शेयर करेंगे, सो फर्स्ट रिफर दोज वीडियोस एंड देन स्टार्ट मसाज, राइट? क्योंकि प्रेगनेंसी में अगर रिवर्स डिरेक्शन में मसाज किया तो उसकी साइड इफेक्ट भी हो सकती है। तो थोड़ा बहुत एक्सरसाइज वगैरह कर सकते हैं, ऑयल मसाज कर सकते हैं, फिर प्राणायाम और मेडिटेशन करना है, राइट? अगर आपको अनुलोम विलोम प्राणायाम आता है, कोई मेडिटेशन आता है, तो जो भी आप थोड़ा बहुत सीखे हैं तो जान लेना एक बार कि ये करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। जैसे फोर्सफुल भस्त्रिका प्रेगनेंसी में नहीं करनी है,
वज्रासन में प्रेगनेंसी में नहीं बैठ सकते हैं, तो कुछ आसनास है ऑब्वियसली पेट के बल के पर करने वाले आसन प्रेगनेंसी में नहीं कर सकते हैं, नहीं? तो विद गाइडेंस प्रेगनेंसी में आप प्रेगनेंसी फिटनेस के लिए प्राणायाम कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं, एक्सरसाइज कर सकते हैं, योग कर सकते हैं। उसके बाद आपके पास जो फ्री टाइम है उसे इन्वेस्ट करना है। कहाँ इन्वेस्ट करना है? फ्री टाइम में टीवी देखना, मोबाइल देखना, न्यूज़पेपर पढ़ना ऐसा हम नहीं करेंगे, राइट? और हो सके तो सोशल मीडिया से डिस्कनेक्ट हो जाओ, हो सके तो बहुत ज्यादा ग्रुप से डिस्कनेक्ट हो जाओ, क्योंकि ऑलमोस्ट 10-15-20 ग्रुप से हम कनेक्टेड होते हैं और इतने सारे ग्रुप में इतने सारे मैसेजेस आते हैं। जस्ट बी डिस्कनेक्टेड फ्रॉम द वर्ल्ड, गेट 100% कनेक्टेड विथ योर बेबी। आप जो भी कर रहे हो, आपके जीवन की हर एक क्षण आपके बच्चे के जीवन का इन्वेस्टमेंट है, राइट? तो हम क्या कर सकते हैं फ्री टाइम में? हम म्यूजिक सुन सकते हैं, राइट? म्यूजिक बजा सकते हैं और गा सकते हैं। म्यूजिक के तीनों फॉर्म हम फॉलो कर सकते हैं। म्यूजिक सुन सकते हैं, क्या सुनना है तो श्लोक सुन सकते हैं, मंत्र चैंटिंग सुन सकते हैं, भजन सुन सकते हैं, पॉजिटिव गाने सुन सकते हैं, चाहे वो मूवी के भी क्यों ना हो, लेकिन जो आपको पॉजिटिविटी देता है वो गाने आप सुन सकते हैं, राइट? बच्चों के सॉन्ग्स आते हैं, बालगीत जिसको बोलते हैं, राइट? नर्सरी राइम्स हम इंग्लिश में जिसको बोलते हैं, तो ऐसे इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक सुन सकते हैं, जैसे तबला सुनना, गिटार सुनना, फ्लूट सुनना, राइट? डमरू सुनना, तो ये सारे पॉजिटिव म्यूजिक जो है वो हम सुन सकते हैं, गा भी सकते हैं, राइट? तो क्या गाना है हमें? तो हम ग्लोरिया गा सकते हैं, जिससे अभी हम लर्न करेंगे, गाएंगे, और फिर जब बेबी बॉर्न हो जाएगा तो हम उसे सुना भी सकते हैं। आपको पता है बच्चों को गाना बहुत ही अच्छा लगता है, बच्चे इतना पसंद करते हैं गाना, राइट? वो कोई भी बच्चा हो, राइट? आज अगर आपके लिए भी कोई गाना गाएगा ना तो भी आपको अच्छा लगेगा। तो बच्चे के साथ, बच्चे के लिए जब हम लोरिया गाते हैं ना तो बच्चे को क्या लगता है, मेरी माँ मेरे लिए गा रही है, तो डेफिनेटली वो बच्चे को बहुत ही अच्छा लगेगा, राइट? तो बच्चे को बहुत सारी अच्छी वाली लोरिया ना, ऐसा नहीं कि जिसका कोई मीनिंग ना हो ऐसी लोरिया हमने कर ली, तो मीनिंगफुल लोरिया आप लर्न कर सकते हैं, उसे मेमोराइज करें ताकि आप बेबी बॉर्न होने के बाद गा सके। अगर आपके पास, अगर आप सर्च कर रहे हो लोरीज, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल के में एक प्लेलिस्ट है लुलाबीज करके, हालरडा करके, तो उसमें अगर आपको लगता है हमने कुछ लोरीज है उसके वर्ड्स चेंज करके उसको अफर्मेटिव सेंटेंस में कन्वर्ट करके भी कुछ कॉमन लोरियों को पॉजिटिवली उसमें रिकॉर्ड करके आपके साथ शेयर की है, राइट? इसके अलावा कोई भी मूवी के अच्छे सॉन्ग्स भी आप लर्न कर सकते हैं, रैपिड सॉन्ग्स है तो वो भी आप गा सकते हैं, आप बजा भी सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे, तबला बजा सकते हो, फ्लूट बजा सकते हो, गिटार बजा सकते हो। आप उसमें एक्सपर्ट होना जरूरी नहीं है, थोड़ा बहुत बेसिक सीख लो फिर अपने आप वो बजाना शुरू करो, राइट? वो कैसा भी आपको आता है चलेगा, लेकिन अगर आप एफर्ट भी लगाएंगे ना तो भी वो अच्छे से बेबी में आएगा, राइट? कोई भी इंस्ट्रूमेंट, हाँ, प्रेगनेंसी में तार वाले इंस्ट्रूमेंट बजाना सुनना अच्छा है, लेकिन उसको सीखना थोड़ा डिफिकल्ट है, राइट? तो आप कोई भी इजी वाला इंस्ट्रूमेंट बजाना शुरू कर सकते हैं। उसके बाद रीडिंग करना है, तो न्यूज़पेपर, मैगजीन्स वगैरह हम नहीं पढ़ेंगे, राइट? हम अच्छी बुक्स पढ़ेंगे, जैसा हमें बच्चा चाहिए वैसी बुक्स पढ़ेंगे। तो उसमें हम ऑटोबायोग्राफीज पढ़ सकते हैं, साहस कथाएं पढ़ सकते हैं, और ऐसी बुक्स जिसको पढ़ के हमें लगे हाँ मेरा बच्चे का जीवन भी ऐसा होना चाहिए, मेरे बच्चे में भी ये क्वालिटीज होनी चाहिए, तो ऐसी पॉजिटिव बुक्स का कलेक्शन हमारे पास होना चाहिए और वो बुक्स हमें पढ़नी है। कुछ अच्छे मूवीज भी देख सकते हैं, रूटीन मूवीज नहीं देखने हैं, राइट? कुछ अच्छी मूवीज है जो हमें पॉजिटिव मैसेज देते हैं, पॉजिटिविटी देते हैं, मैसेजिंग मूवीज है, तो वो मूवीज भी हम देख सकते हैं। उसके बाद हम पजल सॉल्व कर सकते हैं, अपने माइंड को चैलेंज करना है,
अपना माइंड जो कॉलेज की एग्जाम के बाद कोई एग्जाम नहीं दी, उसने कोई चैलेंज ही नहीं वो किया आज तक, क्योंकि आजकल तो मोबाइल में सब नंबर सेव होते हैं, रिमाइंडर्स भी मोबाइल में लग जाते हैं। तो आप यू जस्ट इमेजिन कि आप अपना दिमाग कहाँ चलाते, कोई कोई रेसिपी चाहिए तो भी यूट्यूब पर से मिल जाएगा, कुछ कोई कोई इंफॉर्मेशन चाहिए तो भी गूगल दे देगा, राइट? सो दिस इज कम्प्लीटली वर्कलेस, उसे कोई काम नहीं करना है। कितने सारे लेयर्स, जैसे रस्ट लग जाती है ना, कोई चीज पड़ी रही आयरन की, या तो वैसे हमारे दिमाग को भी रस्ट लग गई है, तो उसे वापस एक्टिव करना है। तो चैलेंजिंग गेम्स खेल सकते हैं, पजल्स कर सकते हैं, चेस खेल सकते हैं, सुडोकू सॉल्व कर सकते हैं, राइट? और ऐसी बहुत सारी माइंड चैलेंजिंग गेम्स और पजल्स मिलती भी है, जिसको आप घर पे कोशिश कर सकते हैं सॉल्व करने की, राइट? तो अपना जो फ्री टाइम है उसे माइंड चैलेंजिंग गेम्स, पजल्स, रीडिंग, म्यूजिक, इसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, राइट? अच्छी अच्छी स्टोरी बुक्स पढ़ सकते हैं ताकि आप वो लर्न करें, आपको पता है तो आप बच्चे को सुना पाएंगे। तो बच्चों को कहानियां सुनना, गीत सुनना, लोरिया सुनना बहुत अच्छा लगता है। तो अगर आप बेस्ट मदर बनना चाहती है तो मैक्सिमम लर्न करें, श्लोक है, गाना है, राइम्स है, लोरिया है, जितना आप लर्न करेंगे उतना अपने बच्चे को सुना पाएंगे, राइट? आज का ही एक एग्जाम्पल मैं आपसे शेयर करती हूँ। एक छोटी सी बच्ची आई थी मर्मा थेरापी के लिए, इट्स अ हीलिंग थेरापी जिसमें हमें डिफरेंट पॉइंट्स को अप्रोच करना होता है। तो वो 2 साल की बच्ची थी और शी वॉज फ्रॉम मुंबई, राइट? तो मैं उसे पहली बार मिली थी। हाँ, उसके मदर ने कोविड के दौरान ऑनलाइन गर्भ संस्कार क्लास किया था, तो शायद मेरी आवाज उसके लिए थोड़ी बहुत जानी पहचानी थी, तो शी वॉज कम्फर्टेबल विथ मी। तो पूरा मर्मा अच्छे से करने दिया। फिर जब उसको फेस का मर्मा करना था, तो वैसे अभी छोटे बच्चे को कहाँ पसंद आएगा मैं उसे यहाँ टच करूँ, यहाँ टच करूँ, यहाँ टच करूँ, यहाँ टच करूँ, नॉर्मली भी किसी बच्चे को अच्छा नहीं लगता। तो मुझे जब फेस का मर्मा करना था तो वो मैंने एक बार ट्राई किया टच करने के लिए, बट शी वॉज नॉट अलाउिंग मी। तो मैंने गाना शुरू किया, जैसे उसकी आंखों को आंखों के पॉइंट करने थे, तो मैंने गाना शुरू किया, आंख मारी नानी ते जुए खूब मजानू आतो के भी अजब जेवी बात छे। सो शी वाज सो क्यूरियस कि ये आंखों के बारे में कुछ गा रहे। फिर जब नाक पे पॉइंट कर रही तो नाक के बारे में गा रही थी, होठ के पॉइंट कर रही थी तो होठ के बारे में गा रही थी, मुंह के पॉइंट कर रही थी तो मुंह के बारे में गा रही थी। सो सारे पॉइंट्स मैंने कर दिए एंड शी वाज जस्ट क्यूरियस कि मैं जहाँ छूती हूँ उसके बारे में कुछ गा रही। तो आपका बच्चा भी ऐसे ही लाइक करेगा ऐसे सॉन्ग्स को। तो आपको जो भी मतलब इतने सारे सॉन्ग्स आते हैं ना, तो बच्चा जो भी कर रहा है ना उसके रिलेवेंट आप अगर गाना गा रहे हो तो बच्चे को बहुत अच्छा लगेगा और वो बहुत ध्यान से आपके गाने को सीखेगा। और ऐसे गाने लर्न करें जिसमें बहुत सारा लर्निंग भी हो, मीनिंगलेस गाने नहीं गाएंगे, राइट? मीनिंगफुल लोरिया, मीनिंगफुल गाने गाएंगे, तो उससे आपके बच्चे का एजुकेशन भी हो जाएगा। और आपको पता है एक बात कि गर्भ संस्कार के बाद मदर्स 1.5 या 2.5 साल पे बच्चे को स्कूल में नहीं रखती है, राइट? 5 ईयर्स तक वो घर पे रखती है, कुछ मदर्स तो 7 ईयर्स तक घर पे रखती है, क्योंकि फर्स्ट 5 ईयर्स का जो सिलेबस होता है बच्चों के स्कूल का वो ऑलरेडी उसे आता है, फर्स्ट 7 ईयर्स का जो सिलेबस होता है वो ऑलरेडी उसको आता है, राइट? तो ये गाने, ये कहानियां, ये इमेजिनेशन बच्चे को इतनी सारी लैंग्वेज रिचनेस देती है, वर्ड बैंकिंग देती है और बच्चे को ज्यादा एक्सप्रेसिव बनाता है, राइट? जैसे आप ये गाना गा रहे हो ना, तो बच्चा इतने सारी उसकी लैंग्वेज एरिया को वो स्टिमुलेट करता है, और आपने 5 वर्ड सुनाए, बच्चे ने 50 वर्ड उसमें से मल्टीप्लाई किए, तो आपके बच्चे की जो लैंग्वेज है ना वो बहुत रीच हो गई, उसके पास इतने सारे वर्ड्स है, उसका शब्द भंडोल जो है वो बहुत पावरफुल है, तो वो अपने आप को, अपनी भावनाओं को, अपनी इच्छाओं को बहुत अच्छे से अभिव्यक्त कर पाएगा। तो ये गाना म्यूजिक वो बहुत ही बच्चे को इम्पोर्टेंट, मतलब उसकी लाइफ में इसका इम्पैक्ट आपको दिखेगा। और बच्चे को वूम मेमोरी होती है, वूम मेमोरी होती है, म्यूजिक मेमोरी होती है, राइट? कि अगर आप कुछ सुनते हो ना तो वो बच्चा याद रखता है, और जन्म के बाद अगर आप वही गाना गाएंगे
तो वो बच्चा तुरंत शांत हो जाएगा, राइट, और उसके मीनिंग को भी बच्चा ग्रेस्प करता है। मैं मेरी बेटी जब छोटी थी तो एक गाना जो मेरा फेवरेट गाना था, मारी ढिंगली केवी रूपाड़ी रूपाड़ी, मारी ढिंगली केवी रूपाड़ी, पर एमा उसमें एक सेंटेंस था कि एने नित नवा कपड़ा जोइए, एने झरी भरिया जबला जोइए। तो मैं जब ये गाती थी ना तो मेरी भाभी मुझे बोलती थी कि दीदी आपको तो है ना शॉपिंग वॉपिंग का कोई शौक नहीं है। पर्सनली मैं आई एम वेरी लो मेंटेनेंस पर्सन, ना तो मुझे कपड़ों का शौक है ना तो ज्वेलरी का शौक है, आई हेट शॉपिंग, राइट। तो मुझे बोलती है कि ना तो आपको कुछ शौक है ना तो आपको शॉपिंग करना अच्छा है, आप इसको गाते हो कि तुझे हर रोज नए नए कपड़े चाहिए और ये सिर्फ झरी वाले और ये फैंसी कपड़े चाहिए, और फिर ऐसी आएगी तो फिर आप कैसे उसको मैनेज करेंगे। तो सही में ऐसा हुआ क्योंकि वो मेरा फेवरेट सॉन्ग था और बर्थ के बाद उसका भी फेवरेट हो गया, उसके बिना वो सोती नहीं थी, राइट। तो हर रोज ये सुनती थी, तो तने नित नवा कपड़ा जोइए, तने झरी भरा जबला जोइए। तो टुडे द सिनारियो इज कि हमारे पूरे घर में उसके पास सबसे ज्यादा कपड़े और मेरे पास दो तीन कपड़े होंगे चलेगा, आई डोंट माइंड, लेकिन उसको हर रोज नए नए कपड़े चाहिए, राइट। तो अभी मैं उसे बोलूंगी कि आशु नवा नवा कपड़ा जोइए, उसको भी मतलब वो चॉइस करना, मेरे कपड़े और कोई ला देगा तो मैं शॉपिंग करने नहीं जाऊंगी, इतना मुझे शॉपिंग से वो है आलस आती है, नफरत आती है, मुझे वो टाइम वेस्टिंग लगता है, और वो उसकी शॉपिंग उसे खुद ही करनी होती है, उसकी चॉइस का ही वो लेती है, उसकी चॉइस का वो पहनती है, लेकिन वो गया उसके अंदर, राइट। तब मुझे इतना नहीं था कि इतना सारा पूरा डिटेल में जाएगा, लेकिन नाउ आई एम मोर अवेयर, राइट। तो जैसे पॉजिटिव सब कुछ गया, ये भी पॉजिटिव है, इट्स फाइन, उसका कोई नुकसान नहीं है, लेकिन मैं हम लोग देखते कि अगर मेरे में वो शौक नहीं है, मेरे घर में नहीं है किसी को, तो उसको कहाँ से आया। तो ये बार बार जो मैंने उसके सबकॉन्शियस माइंड की प्रोग्रामिंग की, राइट। तो ऐसे मीनिंगफुल जब हम गाना गाएंगे तो उसकी इम्पैक्ट, राइट, उसके जो वर्ड्स है वो उसकी लाइफ में आएंगे, उसकी लाइफ में वो उजागर होंगे और अपना बच्चा वैसा ही जीवन जिएगा। तो आप जो भी गा रहे हो, बोल रहे हो, सुन रहे हो, उसके प्रति हमें अवेयर हो जाना है, राइट। और जब हमारा बेबी आने वाला है तो बेबी के साथ हम गर्भ संवाद करेंगे, बेबी के साथ बातें करेंगे, उसे इस दुनिया के बारे में बताएंगे, इस दुनिया के लोगों के बारे में बताएंगे, ताकि उसे थोड़ा बहुत जाना पहचाना लगे। जैसे आप एंगेजमेंट के बाद हर रोज अपने हस्बैंड के साथ बातें करते थे, राइट, तो वो बताते थे मम्मी ऐसे है, भैया ऐसे है, भाभी ऐसे है, दीदी ऐसे है, तो आने के बाद थोड़ा आपको अच्छा रहा क्योंकि आप सब उसको जानते थे, किसको क्या पसंद है नहीं पसंद है, राइट। बात करते थे ना एंगेजमेंट के बाद हस्बैंड से आधी रात तक, करते थे कि नहीं करते थे, करते थे ना, यस। तो थोड़ा इजी रहा हमारे लिए एडजस्ट होना हमारे मम्मी वगैरह की कंपैरिजन में, क्योंकि वो तो कुछ नहीं जानते थे किसी के बारे में, हम ऑलमोस्ट सब कुछ जानते थे। तो ऐसे बच्चे के साथ बातें करते रहना कि दुनिया ऐसी है, नेगेटिव मत बोलना वरना वो नेगेटिव दृष्टिकोण लेके आएगा, तो पहले हमें पॉजिटिव हो जाना है, हमें दुनिया सुंदर लगने लगे, हमें हर कोई अच्छा लगने लगे, ऐसा हमें बन जाना है, उसके बाद हम बच्चे को बता पाएंगे कि दुनिया बहुत सुंदर है, दुनिया में इतने सारे अच्छे लोग हैं, राइट। तो उसके लिए पहले हम अपना दृष्टिकोण बदलेंगे, फिर बच्चे के साथ गर्भ संवाद करेंगे, राइट। और उसके बाद बच्चा जब इस दुनिया में आता है तो बड़े प्यार से, बड़े प्रेम से उसे वेलकम करेंगे, राइट। तो ये सारे मतलब कैसे करना है वो सारे वीडियोस यूट्यूब पे है, तो इसलिए मैं उसमें बहुत ज्यादा, क्योंकि ये मैं बोलूंगी उससे ज्यादा आप देखेंगे तो पता चलेगा, तो यू जस्ट गो थ्रू प्लेलिस्ट वंस, राइट। उसमें बहुत सारे प्लेलिस्ट है, आपको लगता है कि मुझे ये प्लेलिस्ट की जरूरत है, आप वो प्लेलिस्ट एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन एक है कि बच्चे को इस सुंदर दुनिया में कैसे आकार दे, तो वो वाला प्लेलिस्ट एक जरूर देखना। दूसरा मैंने ये बोला आपको मसाज वाला, प्रेगनेंसी एंड हेल्थ केयर, प्रेगनेंसी एंड फूड, राइट। तो ये सारे जो प्लेलिस्ट है वो एक बार जरूर देख लेना। अदरवाइज बहुत कुछ है, मेडिटेशन भी है, प्रेयर्स भी है, हालरडा लूला भी है, वो एक बार आप देखना, आपको जो आपके लिए अच्छा लगे वो एक्सेस करना, लेकिन ये एक बार जरूर एक बार एक्सेस कर लेना, ठीक है।
प्री प्रेगनेंसी से लेके बच्चे के बर्थ तक की हमने जर्नी प्रैक्टिकली कंप्लीट की कि हमें क्या करना है। अब मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत क्वेश्चन आंसर करेंगे, तो अगर आपके मन में कुछ है जो मैंने अभी तक नहीं शेयर किया या तो कोई डाउट है तो हम ज्यादा अच्छे से वो शेयर कर पाएंगे। अदरवाइज ये 3 आवर्स में कंप्लीट शेयर करना थोड़ा डिफिकल्ट है, लेकिन आपके क्वेश्चंस हमें मदद करेंगे अगर कुछ रह जाता है तो शेयर करने के लिए। तो अभी जिसको शेयर कर क्वेश्चंस है ना, पहले तो जिसके हैंड रेज है सब डाउन कर दे और फिर जिसका क्वेश्चन है वो हैंड रेज करे। तो जिगीशा दीदी आपका नाम बोलेंगे और आपको अनम्यूट करेंगे ताकि सब एक साथ अनम्यूट ना हो जाए। यस कृष्णा जी, आपका कोई क्वेश्चन है कि आपने? क्वेश्चन ये है कि जैसा आपने बताया कि शरीर को अवेयर करना, हृदय को अवेयर करना, तो मुझे वो पता नहीं चला मन को कैसे एक्सपांड करना आपने बताया। यस, फूड वाला बताया था ना कि जैसा अन्न वैसा मन, तो मन के ऊपर काम करने के लिए ये सबसे पहले आपने फूड के प्रति अवेयर होना है। मुझे लगा फूड वाला शरीर में जाता होगा। हाँ, शरीर के साथ भी कनेक्टेड है, इन्हीं शरीर के साथ हमने योग प्राणायाम एक्सरसाइज को जोड़ा और फूड को मन के साथ जोड़ा। यस, आप बोले कि बॉडी पेन हो रहा है और ये सब हो रहा है करके, तो उसके बारे में कुछ बोलना नहीं, मतलब ऐसा फील नहीं कराना है करके कि मतलब उसको ऐसा लगता है कि बेबी को मतलब दर्द पहुंचा रहा है करके, तो जैसे बहुत ज्यादा बॉडी पेन होता है तो उसको कैसे कंट्रोल करें? यस, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ना। देखो, कंट्रोल नहीं करना है, मैं ऐसा नहीं बता रही कि कंट्रोल करो। मानो कि आपको आज बैक पेन हो रहा है, ठीक है, तो मैं आपके घर आती हूँ, आप मुझे बताते हैं कि जब से प्रेगनेंसी रही ना बहुत बैक पेन हो रहा है, मैं ये नहीं कर सकती, मैं वो नहीं कर सकती। मैं गई, निशिका जी आपके घर आ गए, तो निशिका जी को भी आपने सेम बताया। हालांकि ना तो मैं आपको कुछ मदद कर सकती हूँ ना तो निशिका जी कर सकते हैं। हाँ, डॉक्टर को जाके आप बताएं तो ठीक है कि डॉक्टर मुझे बहुत ज्यादा बैक पेन हो रहा है, राइट, और उसके सॉल्यूशंस करें ना कि कंप्लेंट्स करें। आपको बैक पेन हो रहा है लेकिन उसकी सिर्फ कंप्लेन करेंगे तो हमें क्या फायदा, राइट? तो बताना नहीं ऐसा नहीं, लेकिन कंप्लेन मोड में नहीं जाना है। कंप्लेन मोड में मतलब कि कंप्लेन ही करते रहना, दो जने मिले, तीन जने मिले, पांच जने मिले, फोन आता है तो भी बताते हैं वो कमर वाल दुखे जी, क्या फायदा सबको बताने से। लेकिन बच्चे को यह फील होता है मेरी माँ बहुत ज्यादा कंप्लेन कर रही, जहां से सॉल्यूशन मिलता है उसे बताओ, डेफिनेटली आपको बताना ही चाहिए, राइट? उसे सहन नहीं करना है, उसके सॉल्यूशन के लिए काम जरूर करना है लेकिन पूरे दिन उसके बारे में कंप्लेन नहीं करनी, ठीक है तरुणा जी? Yes, ma'am. क्लियर है आपके मन में? Yes, ma'am. Yes, okay. Yes. और किसी को कोई क्वेश्चन है? हेलो मैम। हाँ जी मैम, प्रेगनेंसी के लिए कौन सी एज सही होती है और मैरिज के कितने ईयर के बाद प्रेगनेंसी रखनी चाहिए? ओके, मैरिज के कितने इयर्स के बाद प्रेगनेंसी रखनी चाहिए उसका आंसर प्रेगनेंसी की सही एज में ही आ जाएगा। हम एज अ फीमेल, हम जो लेडीज लोग होते हैं ना, उनका जो ओवम बनता है, बीज बनता है जो हमारा, राइट, वो बीज जी की क्वालिटी हमारे अंदर बेस्ट होती है 18 से 22 साल तक, जब हमारी एज 18 साल से 22 साल के बीच में है। और मेल अपने हस्बैंड की स्पर्म की क्वालिटी बेस्ट होती है 22 से 25 साल के बीच में, राइट? तो इसलिए पहले शादी 18 साल पे हो जाती थी। और आप देखो कि आपके मम्मी को पूछना, आपके पापा अपने मम्मी से 2-3 साल बड़े होंगे, ऐसे शादी होती थी, लड़की लड़के से 2-3 साल छोटी, मतलब लड़की 18 से 22 के बीच में, लड़का 22 से 25 के बीच में। तो दे बोथ आर एट बेस्ट फर्टिलिटी स्टेट, राइट? तो दिस इज द आइडियल एज, लड़की के लिए 18 से 22 और लड़के के लिए 22 से 25। लेकिन आज हम जिस एरा में जी रहे हैं तो 25 साल पे तो हम शादी करते हैं, राइट? तो ये एज तो हम किसी को भी अप्लीकेबल नहीं है, राइट? बेसिकली यहाँ सूरत से हम लोग जो है तो सिर्फ खत्री की जो कास्ट है
उसकी लड़कियों की शादी वो लोग जल्दी टाइम पे कर देते हैं, तो सिर्फ यही लड़कियां इस एज ग्रुप में गर्भ संस्कार में आती है, बाकी सारी लड़कियां 25 साल के बाद ही जुड़ती है, बिकॉज शादी 24-25 साल में होती है, 23-24-25 साल में, उसके बाद 1-2 साल के बाद बेबी का प्लान करते हैं, राइट। तो आइडियल एज तो ऑलमोस्ट हम सब क्रॉस कर चुके हैं, लेकिन फिर भी हमारी फर्टिलिटी 35 ईयर्स तक अच्छी होती है। तो मेडिकल साइंस के हिसाब से 35 ईयर्स तक हम बेबी प्लान कर सकते हैं, फिर भी वो सब्जेक्टिव है। अगर आपके लाइफस्टाइल, आपके इमोशन सारे हेल्दी है तो एट 40 ऑल्सो यू कैन कंसीव, राइट। लेकिन जितना हम दूर जाएंगे, देखो हमारा मेनोपॉज आता है ना, मेनोपॉज आता है जैसे जैसे हम, अभी तो 35 पे भी मेनोपॉज आ जाता है, 40 पे, 45 पे, जो पहले 50 के बाद आता था, मतलब हमारे हॉर्मोन्स है ना वो डिक्लाइन होना शुरू हो जाते हैं। तो जब तक हमारे हॉर्मोन्स हेल्दी है हमारा भी चलती है, राइट। तो जितना लेट प्लानिंग करेंगे प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशन होने के चांसेस बढ़ सकते हैं, जितना बीज हेल्दी उतना बेबी हेल्दी, राइट। शादी के बाद कितना टाइम वो डिपेंड करता है आपने शादी कब की है। अगर आपने 30 पे शादी की है तो फिर वेट करने का कोई स्कोप नहीं है, डोंट वेट फॉर 2-3 ईयर्स टू अंडरस्टैंड ईच अदर, राइट। क्योंकि एक दूसरे को समझने में तो एक जन्म भी कम पड़ता है, 2 साल में क्या समझ पाएंगे। तो शादी के बाद, हाँ छोटी उम्र में शादी की, यू कैन हैव द डिस्टेंस ऑफ 1 or 2 ईयर, लेकिन लेट मैरिज की है तो बहुत ज्यादा वेट करने की जरूरत नहीं है, राइट। और कई लोग ये भी मानते हैं कि एक ही बच्चा, राइट, तो इसलिए बोलते कि अच्छा 30 पे एक हो गया तो ठीक है ना, तो 30 पे ही प्लान करेंगे, लेकिन ये भी बहुत ज्यादा अच्छे से समझने की जरूरत है कि एक बच्चा इनफ नहीं है, बच्चा हमारे लिए नहीं है, दूसरा बच्चा हमारे लिए नहीं है, दूसरा बच्चा फर्स्ट चाइल्ड की नीड है, क्योंकि उसका सिबलिंग, उसका भाई बहन उसे जो दे पाएगा वो हम कभी नहीं दे पाएंगे, राइट। तो आपकी एज उस हिसाब से भी कंसिडर करे कि 2 बेबीज करने हैं, 2 बेबी के बीच में कितना फासला रखना है, वो सब देख के फर्स्ट चाइल्ड कब प्लान करना है वो हमें सोचना चाहिए, ठीक है। आप म्यूट है। यस मैम, यस मैम। और मेरा नाम है एकता खुद। ओके ओके एकता, यस। सोना आपका क्वेश्चन है? हाँ, मुझे ऐसे पूछना था कि कोकोनट वाटर के बारे में बहुत मिथ्स है कि प्लानिंग स्टेज पे नहीं पीना चाहिए या प्री प्रेगनेंसी पे नहीं पीना चाहिए, तो मुझे वो क्लियर करना है कि वो। ओके, कोकोनट वाटर जो है वो बेसिकली बहुत अच्छा है बिकॉज उसमें काफी मिनरल्स और विटामिन्स है, तो वो पीना चाहिए, लेकिन वो सब्जेक्टिव हो जाता है। जैसे कोई भी टॉल ट्रीज की फ्रूट्स है ना वो मॉर्निंग में लेते हैं तो अच्छा है, जैसे अपने डेट्स हुए, ये कोकोनट हुए, राइट। आपको डेट्स भी आप देखना, मम्मी और दादी बोलेंगे रात को नहीं खाने, राइट। वो डेट्स वगैरह हम सुबह में खाते हैं, खजूर पाक वगैरह हम सुबह में खाते हैं। तो ऐसे ही जो भी टॉल ट्रीज के जो भी फ्रूट्स है ना, इट्स ऑलवेज गुड टू हैव इन द मॉर्निंग। तो एक तो कोकोनट वाटर आप मॉर्निंग में ले सकते हैं, सनराइज के पहले या तो सनराइज के बाद तुरंत ले लेते हैं, बहुत अच्छा है। जैसे जैसे धूप बढ़ती है कोकोनट की प्रकृति बदलती है, तो धूप में, बहुत ज्यादा धूप में वो कोकोनट वाटर नहीं पीना चाहिए, राइट। दूसरा, कोकोनट वाटर की प्रकृति थोड़ी वायु है, और आपकी प्रकृति ऑलरेडी वायु है, और आप कोकोनट वाटर लेंगे तो आपके बॉडी में वायु ज्यादा इम्बेलेंस होगा, और जैसे मैंने बताया कि वायु का प्रेगनेंसी और कंसेप्शन के साथ कनेक्शन है, वायु इम्बेलेंस है तो कंसीव नहीं होता है, वायु इम्बेलेंस है तो प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशन होते हैं। तो अगर आपकी प्रकृति ऑलरेडी वायु है तो कोकोनट वाटर अवॉइड करना चाहिए। कैसे पता चलेगा कि कोकोनट वाटर मुझे सूट करता है कि नहीं करता है? पीने के बाद तुरंत पेट भारी रहता है, भूख नहीं लगती है, तो इसका मतलब आपको वो सूट नहीं कर रहा। पीने के बाद तुरंत कुछ नहीं हुआ, लेकिन सुबह में पिया था, शाम को 5 बजे पेट में गड़बड़ होना शुरू हुई, गैस होना शुरू हुआ, तो उसका मतलब कोकोनट वाटर आपको सूट नहीं कर रहा, क्योंकि वायु बहुत ज्यादा इम्बेलेंस नहीं है, तो पीने के बाद तुरंत कुछ नहीं होगा। लेकिन नेचुरली हमारी बॉडी में जो साइकिल में वात पित्त कफ बढ़ने का डे टाइम का जो साइकिल है, उसमें शाम को 5 बजे के आसपास वायु का प्रकोप ज्यादा होता है। तो अगर मॉर्निंग में कोकोनट वाटर पिया है और रात शाम को 5 बजे पेट में गड़बड़ होती है, दैट इज ऑल्सो कनेक्टेड विद द कोकोनट वाटर। तो अगर ऐसा कुछ है तो अवॉइड करो,
अगर ऐसा कुछ भी नहीं है आप पी सकते हैं, लेकिन सुबह में पिए, ज्यादा दुख होने के बाद कोकोनट वाटर ना ले, ठीक है। यस कृष्णा, ये पूछना था कि गर्भ संस्कार फॉलो तो कर रहे हैं लेकिन पता नहीं चलेगा कब कंसीव कब कंसीव होगा, तो कितने यही सब थिंकिंग कंटिन्यू रखना है जब तक हो सकता है तब? यस, जब तक होता है तब तक कंटिन्यू करना है, बिकॉज कृष्णा मैंने अभी जो भी बताया ना आपको, वो उसका एक्चुअली बेबी के साथ कोई कनेक्शन नहीं, मैंने आपको जो भी बताया वो आपको बैटर बनाने के लिए बताया, राइट। तो हमें कंसीव हो ना हो, हमारी बेटर बनने की जर्नी शुरू रहे तो वो हमारे हमारी लाइफ के लिए भी बेनिफिशियल है। गर्भ संस्कार से जुड़ने के बाद अक्सर मदर्स ये शेयर करते हैं कि मैडम जब जुड़े ना तो ये लगा कि बेबी के लिए जुड़े, लेकिन अब पता चलता है कि बेबी का तो इसमें कुछ है ही नहीं, हम हमारे लिए जुड़े, राइट। तो हमें इम्प्रूवमेंट आ जाता है, बहुत इम्प्रूवमेंट आ जाता है, बहुत इम्प्रूवमेंट आता है और बदलाव भी आ जाता है हमारे जीवन में। कौन बोला? यस पलक, आप शेयर कर सकते हो क्या बदलाव आता है? जय श्री कृष्ण मैम। जय श्री कृष्ण। मारा जीवन में तो बहुत बदलाव आयो छे। हेलो मैम, आवाज आ रही है? आवाज आ रही है पलक, लेकिन हिंदी, इसमें काफी लोग गुजराती नहीं समझते। अच्छा ऐसा है ना, मेरे को पहले बहुत गुस्सा आता था, पर जब मैं क्लास से गई और शीतल मैम से मेरे बात की, और इसमें एक क्लास आता है नेचर टच का, और जब इसका क्लास अटेंड करने लगी तो मेरा नेचर टच का मार्क बढ़ने लगा। हेलो मैम। हाँ यस पलक, सुन रहे, सब सुन रहे, तुझे ही सुन रहे। बहुत बहुत अच्छा लगता है इसमें। ओके, थैंक यू पलक, थैंक यू फॉर शेयरिंग। तो कृष्णा ये अपने लिए है, राइट। आप प्लानिंग शुरू करो, ये फॉलो करना शुरू करो, बच्चा तो उसके टाइम से ही आएगा, जब उसे आना है तभी वो आएगा, राइट। तो उसके लिए बहुत ज्यादा अपने आप को फोर्सफुली प्रिपेयर भी नहीं करना है, लेकिन अपने अंदर जो बदलाव आ रहा है ना, वो बदलाव हमारे लाइफ के लिए भी पोषक है। और एक माँ जितनी बेहतर बनेगी, क्योंकि वो बच्चा जन्म के बाद भी हमारे चरित्र को देख के ही सीखने वाला है, तो एक माँ जितनी बेहतर बनेगी उसका बच्चा उतना ही बेहतर होगा, ठीक है। कोई अपना, कोई एक बंदा जिसने पहली बार ये वेबिनार अटेंड किया है, कोई अपना अनुभव शेयर करेगा कि क्या आपने जो अभी तक टाइम इन्वेस्ट किया, लास्ट में हम एक बहुत अच्छा मेडिटेशन करेंगे, तो जिसकी भी हमने ऑफिशियल टाइम, वैसे भी हमारा 5 बजे का है, सो डोंट लीव, बहुत अच्छा मेडिटेशन हम करने वाले हैं। तो पहले एक एक्सपीरियंस कोई शेयर करेगा कि ये वेबिनार आपको कैसा लगा। हेलो मैम। हाँ जी, मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा, मैं अभी जॉब कर रही हूँ, आपका फर्स्ट टाइम है वेबिनार करने के लिए, मैंने हाफ दे लिया जॉब में। Okay. और मैंने अटेंड किया और मुझे बहुत ही अच्छा लगा, और मैंने आपके बारे में बहुत ही सुना है, और मैं आपके यहाँ पे गर्भ संस्कार भी ज्वाइन करने वाली हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद फॉर शेयरिंग योर एक्सपीरियंस, और ये बहुत अच्छा लगा सुन के कि अपने बच्चे के लिए कुछ जानने के लिए अपने प्रोफेशन को छोड़ के आज वो ये सुनने के लिए बैठे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। यस कृष्णा। गर्भ संस्कार अभी भी प्रेगनेंसी के पहले भी ज्वाइन कर सकते हैं या बाद में ही कर सकते हैं? प्रेगनेंसी से पहले भी कर सकते हैं। हाँ कृष्णा, प्री प्रेगनेंसी से आप कर सकते हैं, जैसे हमने बताया कि अपने आप में कैसे बदलाव लाना, अपने मैंने जो आपको बताया ना अभी जो पूरा प्री प्रेगनेंसी का अपने टाइम लिमिट जो थी, राइट, कोर्स में जो प्री प्रेगनेंसी का कोर्स है, तो वो प्री प्रेगनेंसी का कोर्स 9 घंटे का है, राइट, 9 घंटे भी नहीं, अभी तो उसके होते हैं आई थिंक कि 10 या 11 घंटे, तो उसका एक एक बात डिटेल में बताते हैं,
और पूरा कंसेप्शन का प्रोसेस कैसे होना चाहिए, रूम को कैसे प्रिपेयर करना है, ड्यूरिंग प्रोसेस कैसे मनोभाव होने चाहिए, कैसे श्रेष्ठ आत्मा का आह्वान करना चाहिए, राइट। तो वो डिटेल में बताते हैं। तो आप प्री प्रेगनेंसी से आप गर्भ संस्कार फॉलो कर सकते हैं। तो दो चीजें, एक तो आपको श्रेष्ठ आत्मा के आह्वान की जो प्रिपरेशन है वो पता चलेगी, दूसरा आपको खुद के ऊपर काम करने में टाइम मिलेगा, राइट। बहुत ज्यादा चेंजेस हमें अपने आप में करने हैं, लेकिन फिर अगर हमारे पास जितना ज्यादा टाइम है उतना हम ज्यादा वर्क कर पाएंगे, और इसीलिए हम लोगों ने प्री प्रेगनेंसी कोर्स की वैलिडिटी 2 इयर्स की रखी है, कि आपने ज्वाइन किया, मानो 1 साल तक कंसीव भी नहीं किया आपने, फिर उसके बाद आप कंसीव करते हो, उसके बाद आप प्रेगनेंसी रखते हो, तो भी आपका बेबी बॉर्न हो जाता है तब तक, फर्स्ट जब आपने एडमिशन लिया तो वो एडमिशन आपका 2 इयर्स वैलिड रहता है फॉर प्री प्रेग्नेंट मदर। प्रेग्नेंट मदर के लिए चाइल्ड बॉर्न होता है तब तक वैलिड रहता है, राइट। और ये 2 इयर्स की तो हम वैलिडिटी देते हैं कृष्णा, कई मदर्स तो आफ्टर 2 इयर्स दे रिन्यू द कोर्स और उसके बाद वो कंसीव करते हैं, मतलब 2 साल तक वो पहले गर्भ संस्कार को फॉलो करते हैं। तो ऐसे भी मदर्स है जिसको लगता है मुझ पे और भी मेरे को काम करने की जरूरत है, तो पोस्टपोन करते हैं कंसेप्शन को और उसके बाद वापस वो रिवाइज करते हैं फिर कंसीव करते हैं। मेरा एक क्वेश्चन था। हाँ जी मैम, ये था कि जैसे आप बोले ना मोबाइल टीवी ये सब से थोड़ा दूर रहना चाहिए करके, लेकिन अल्टीमेटली हर चीज हम लोग को, जैसे मेरा प्रेगनेंसी हुआ तो मुझे पता नहीं था कि अभी होने वाला है, मैं रेडी नहीं थी, तो अभी तो मैं मतलब मेरा 5th मंथ चल रहा है, तो जैसे अभी हर एक चीज डिस्कवर करते हैं अपन, जैसे गर्भ संस्कार के बारे में मुझे अभी पता चला जो आपका कोर्स है, तो अभी तो फिर मोबाइल से ही सब पता चलने वाला है, यूट्यूब से बोले तो या फिर आपका जो ये जूम में मीटिंग है वो सबसे, तो इससे कैसे अवॉइड करें और मैम ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। ये तरुणा देखो बेटा, मैं जो बोल रही हूँ ना कि मोबाइल और गैजेट से दूर रहना है, राइट। तो वो किससे दूर रहना है, जिस वो जो हमारे लिए पोषक नहीं है, राइट। मुझे गैजेट्स बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन आज मैं ऐसा नहीं बोल सकती कि मुझे गैजेट पसंद नहीं, क्योंकि इसके बिना तो मैं ये नॉलेज आपसे शेयर ही नहीं कर पाती, राइट। तो जो आपके लिए पोषक है वो हम उतना यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर बहुत ऑनेस्टली आप अपने आप को देखेंगे ना तो हमारे लिए पोषक ऑलमोस्ट 10% ही यूज है, बाकी 90% यूज तो इंस्टाग्राम देखा, फेसबुक देखा, फलाना स्कीम देखा, वो स्कीम देखा, राइट। बार बार व्हाट्सएप ग्रुप को चेक किया, हमारा ज्यादातर टाइम उसमें, आप इसमें कोई अच्छा वीडियो देख रहे हैं, उसमें कोई अच्छी टॉक सुन रहे हैं, दैट इज एब्सोल्युटली फाइन, राइट। वो क्योंकि उसका कोई अल्टरनेटिव नहीं है हमारे पास, राइट। आज आपको ये वेबिनार करना है तो आपको कनेक्ट होना ही पड़ेगा, उसका कोई अल्टरनेटिव, लेकिन इससे आपको वैल्यू मिली, राइट। ये 2 घंटे 3 घंटे आपने मोबाइल के साथ कनेक्ट हुए तो आपकी लाइफ में कुछ वैल्यू ऐड हुई। आपने इंस्टा सबका देखा, आप इंस्टा बंद करके देखना, वैल्यू मिली या जेलसी आई, मेरी फ्रेंड के पास ये कपड़े हैं, मेरी फ्रेंड ने हस्बैंड ने ये सरप्राइज दी, उसकी बर्थडे ऐसे सेलिब्रेट की, उसका बच्चा तो इतना सुंदर दिखता है, उसके बच्चे तो ये ब्रांड के कपड़े पहनता है, राइट। मोस्टली क्या होता है फेसबुक इंस्टा से, वी जस्ट फील द जेलस, राइट। या तो कोई नेगेटिव थॉट्स आ जाते हैं, या तो जाने अनजाने में नेगेटिव इमोशंस हम स्टोर करते हैं, तो आई जस्ट से अवॉइड दिस थिंग्स, राइट। कुछ पॉजिटिव आप मोबाइल में कर रहे हो, हाँ, लेकिन उसका भी अतिरेक नहीं होना चाहिए, सब कुछ मोबाइल से हो ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं मतलब आपको पॉजिटिविटी चाहिए तो ऐसा नहीं कि मोबाइल में ही मेडिटेशन होता है, यू जस्ट सिट विद द नेचर, क्लोज योर आईज, कनेक्ट विथ योर ब्रेथ, यू कैन डू योर मेडिटेशन, राइट। ऐसा नहीं कि सब कुछ एप्लीकेशन रन करके या मोबाइल में ऑडियो रन करके ही हो, अगर आपकी जिसका अल्टरनेटिव नहीं है उसके लिए मोबाइल यूज करो, जिसका अल्टरनेटिव है 100% वही यूज करें, ठीक है तरुणा। यस मैम। और तरुणा आपने जैसे बताया ना कि मुझे पता नहीं था और हमने कुछ प्लान नहीं किया था, राइट। तो यू जस्ट डू 1 गर्भ संवाद विथ योर बेबी कि बच्चा जब आप आए थे तब मुझे पता नहीं था और आई एम सॉरी कि मैं आपका स्वागत नहीं कर पाई बिकॉज मुझे पता नहीं था, लेकिन मैं आपको बहुत प्यार करती हूँ, राइट। जस्ट मेक हिम और हर फील कि यू लव हिम और हर, राइट। आपको कोई दिक्कत नहीं है कि वो बिना बुलाए आया है,
राइट, तो ये गर्भ संवाद जरूर करना, राइट, बिकॉज इन एक्सीडेंटल प्रेगनेंसी दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. बच्चे को बता दो, राइट, कृष्णा ने मुझे इनविटेशन नहीं दिया, मैं चली गई, लेकिन उसके बाद कृष्णा मेरी इतनी केयर करती है, इतनी आत्मस्वागता करती है, तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, राइट, कि उसने मुझे नहीं बुलाया. तो इट्स फाइन, इट्स एक्सीडेंटल प्रेगनेंसी, दैट इज एब्सोल्युटली फाइन. नाउ लव योर चाइल्ड, लव योर वूम बेबी, राइट. यस, किसी ने चैट में एक मैसेज डाला था कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी सुदर्शन क्रिया कर सकते हैं क्या? यस, कर सकते हैं, लेकिन वज्रासन में नहीं बैठ सकते, भस्त्रिका जो करते हैं वो बहुत फोर्सफुली नहीं कर सकते, और आपके जो भी गाइड है, मेंटर है, उसको एक बार चेक करवा ले आप कुछ गलत नहीं कर रहे, उसके बाद आप सुदर्शन क्रिया कर सकते हैं. गर्भ संस्कार यज्ञ आप सब बोलते हैं वो जरूरी है कि नहीं, आप अगर करते हैं तो कर सकते हैं, कोई बात नहीं, उसे रेजिस्ट नहीं करना है. यज्ञ इज ऑलवेज गुड, अग्नि इज ऑलवेज गुड बिकॉज इट्स प्योर, लेकिन वो करके बाकी कुछ नहीं करे वैसा मत करना, राइट. यज्ञ भी कर सकते हैं, उसका कोई दिक्कत नहीं है, वो आपको हेल्प ही करेगा, लेकिन यज्ञ कर लिया तो बाकी मुझे मेरे स्वभाव में बदलाव लाने की जरूरत नहीं है, मुझे अच्छा पढ़ने की जरूरत नहीं है, ऐसा मान के नहीं चलेंगे. मैम आपका जो क्लास होता है ये गर्भ संस्कार वाला, मैम आप इसको मतलब पूरा 9th, आपका तो एक लिमिट टाइम में होता है ना, मतलब एक हफ्ते तक होता है या फिर ऐसा? एक्चुअली आप मतलब जो जिनसे मैं जुड़ी हूँ वो मेरे को भेजते रहती हैं आपके कोर्स के बारे में, पर जनरली ऐसा होता है कि मॉर्निंग में होता है, मॉर्निंग में मैं अभी मतलब क्लास जाती हूँ, कोचिंग क्लास जाती हूँ, तो मेरे से हो नहीं पाता है जुड़ना. तो आपका कब तक ये वैलिड रहता है, मतलब पूरा 9 months तक? यस, हमारे जो ऑनलाइन, आप कहाँ से हो? छत्तीसगढ़ से हूँ मैं, जांचगढ़ से. छत्तीसगढ़ से तरुणा, तो अपने ऑनलाइन क्लास जो है वो 2 दिन होते हैं, एक संडे होता है और दूसरा मंडे होता है, तो दोनों में से कोई भी बैच में मदर जुड़ सकते हैं. संडे का क्लास अर्ली मॉर्निंग होता है 6 to 8, और मंडे का बैच होता है इवनिंग में 5:30 to 7:30. तो वीक में 2 घंटे हम लोग मिलते हैं, उस 2 घंटे पे एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कशन होता है, और उस टॉपिक में हम जो भी डिस्कशन किया है, नॉलेज हमने लिया है, उसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन आपको 1 वीक के लिए घर पे करना होता है, और उसके बाद आपके अंदर जो बदलाव आता है, आपके अंदर जो भी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन से जो भी चेंजेस आते हैं, नेक्स्ट क्लास में वो शेयरिंग करेंगे और फिर नया टॉपिक ऐड करेंगे. तो प्रैक्टिकल होमवर्क होता है, घर पे बैठ के लिखने वाला होमवर्क सिर्फ एक ही क्लास में होता है जिसमें हम एल्बम बनवाते हैं, बाकी का पूरा जो होता है वो प्रैक्टिकल होता है. सो वीक में एक बार कंपलसरी जुड़ना होता है, बाकी का होमवर्क होता है. 2 बैचेस है, वर्किंग वुमन मॉर्निंग संडे मॉर्निंग 6 to 8 जुड़ते हैं, जिसको कन्वीनियंट है वो इवनिंग 5:30 to 7:30 जुड़ते हैं. एनरोलमेंट जो है उसके बाद आपकी वैलिडिटी, आपका बेबी बॉर्न होता है तब तक की है. कोर्स 2 महीने का है, लेकिन कोर्स खत्म होने के बाद आप रिविजन कर सकते हैं, का क्लास में आप जुड़ सकते हैं. आप उस ग्रुप में तब तक रहेंगे जब तक आपका बेबी बॉर्न हो जाता है. बॉर्न होने के बाद भी आप हमसे कनेक्टेड रहते हो. हमारा एक और ग्रुप है डेडिकेटेड मदर्स करके, तो जब आपका बेबी बॉर्न हो जाता है तो हम उसको आपको उस ग्रुप में ऐड कर देते हैं, जिससे आपको बेबीज के हेल्थ के रिलेटेड वीडियोज है, इंफॉर्मेशन है, सेमिनार्स है, उसकी अपडेट आपको वहां पे मिलेगी, राइट. तो वंस यू ज्वाइन विद अस, यू आर कनेक्टेड विद अस फॉर द लाइफ टाइम, राइट. फिर टीनेज बच्चों के लिए प्रोग्राम्स करते हैं, फिर बच्चों की एजुकेशन के लिए प्रोग्राम करते हैं. सो जितना भी हम कर पाते हैं, तो ऑल मदर्स आर स्टिल कनेक्टेड. 17 ईयर्स के पहले का जो बैच है वो मदर भी आज हमारे साथ कनेक्टेड है. पिनल का मैसेज है कि ओके, आईफोन करके है उसका मैसेज है. ऑफलाइन क्लास कब होता है और आप ही लेते हैं, राइट. फिर टीनेज बच्चों के लिए प्रोग्राम्स करते हैं, फिर बच्चों की एजुकेशन के लिए प्रोग्राम करते हैं. सो जितना भी हम कर पाते हैं, तो ऑल मदर्स आर स्टिल कनेक्टेड. 17 ईयर्स के पहले का जो बैच है वो मदर भी आज हमारे साथ कनेक्टेड है. पिनल का मैसेज है कि ओके, आईफोन करके है उसका मैसेज है. ऑफलाइन क्लास कब होता है और आप ही लेते हो? यस, ऑफलाइन क्लास एवरी थर्सडे होता है 2 to 5,
स्टेशन पर, और ट्यूसडे होता है 2 to 5 भटार पर सूरत में, और वो क्लास मैं ही लेती हूँ। और दूसरा एक क्लास है मैम, वेयर कैन वी गेट ऑल द डिटेल्स ऑफ द कोर्स, ग्रुप में अभी एडमिनिस्ट्रेशन मम्मी सच का एडमिनिस्ट्रेशन नंबर आपको शेयर किया जाएगा, आप जो भी मैसेजेस जिस नंबर से आपको मिल रहा है वो मम्मी सच का एडमिनिस्ट्रेशन नंबर है, तो इंटरेस्टेड मदर्स कैन डू इंक्वायरी ऑन दैट नंबर पर्सनली, राइट? यस, हेलो, हाँ सोना, हाँ मैम, आप मुझे ये पूछना था कि लास्ट मंथ जो 9th मंथ में सब लेबर मैनेजमेंट की जो नॉलेज होती है वो गर्भ संस्कार में दी जाती है? जी हाँ, दोनों नॉलेज शेयर करते हैं, एक साइकोलॉजिकल कि जब आपका लेबर पेन स्टार्ट होता है और जब बच्चा आपके हाथ में आता है तो इसके बीच में बच्चा क्या महसूस करता है, माँ क्या महसूस करती है, बच्चे को माँ के सपोर्ट की क्या जरूरत है, माँ को हस्बैंड के सपोर्ट की क्या जरूरत है, और इस जर्नी को आप कैसे एंजॉय कर सकते हो, वो हम कोर्स में ऑलरेडी ऐड किया हुआ है। उसके पैरेलल एक फिजिकल जर्नी चलती है कि लेबर पेन में कैसे ब्रीदिंग करना है, कैसे आपको एक्सरसाइज करनी है ताकि बच्चा जल्दी से नीचे आए, लेबर रूम में कैसे पोजीशन करना है, कैसे पुश करना है, जो फिजियोथेरेपी पार्ट में आता है, राइट? लेबर ट्रेनिंग प्रोग्राम, तो वो 1-to-1 होता है, वो ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों हो सकता है। और ये जो साइकोलॉजिकल पार्ट है जो ग्रुप में पॉसिबल है वो तो हमने ऑलरेडी कोर्स में इंक्लूड कर दिया है, फर्स्ट टच करके अपना पूरा सेशन है, और वो पूरा सेशन 3 घंटे का 4 घंटे का सेशन है, वो सेशन बहुत लंबा है, सिर्फ लेबर पेन से लेके डिलीवरी तक पर हम 4 घंटे बात करते हैं कि कैसे बेबीज की जर्नी होती है, उसको वेलकम करने के लिए कैसे प्रिपरेशन करती है, बेबी बर्थ होने के बाद उसकी कैसे केयर करनी है, एवरीथिंग इज इंक्लूडेड इन दैट सेशन फर्स्ट टच में। और मैम आपने हेलो यस यस एक्सपीरियंस के बारे में बताया, तो मुझे आपके थ्रू, मुझे अपनी भाभी के थ्रू आपके बारे में पता चला, तो गर्भ संस्कार ये सुन के ऐसे लगता है कि स्पिरिचुअल बातें ही होगी, तो मुझे लगा कि भाई क्या होगा देखते हैं ऐसे, बट ये अटेंड करके मुझे बहुत अच्छा लगा और मैं डेफिनेटली ज्वाइन करूंगी आपका। मोस्ट वेलकम, जो भी इस जर्नी में डीप जाना चाहते हैं और मम्मी सच के थ्रू जाना चाहते हैं, यू आर मोस्ट वेलकम, राइट? आप कहीं पे भी, जिस जहां पे भी आपको कंफर्टेबल है, आप गर्भ संस्कार फॉलो कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं मेरी सेल्फ पर से गर्भ संस्कार कोच का लेबल निकाल दूं, एज अ मदर आई रिक्वेस्ट ऑल मदर्स फॉलो दिस नॉलेज, कहीं पे भी करें, आई डोंट रिकमेंड कि सिर्फ मम्मी सच के साथ जुड़े, कहीं पे भी करें, आपकी जहां पे भी श्रद्धा है वहां करें, लेकिन करें, बिकॉज इट्स एन अमेजिंग साइंस, इतना अल्टीमेट साइंस है ये। और ये करने के बाद बच्चे में जो आता है ना वो इतना अमूल्य है कि जिसका कोई रिप्लेसमेंट नहीं है। और हम लोग निश्चिंत हो जाते हैं। मेरी बेटी 1.5 महीने की थी ना, तब से आई एम वर्किंग एज अ फुल टाइम फिजियोथेरापिस्ट, फुल टाइम गर्भ संस्कार कोच, और आई एम मर्मा चिकित्सक ऑल्सो, आई डू हीलिंग ऑल्सो, राइट? लेकिन आज मतलब मुझे कोई वो नहीं है, शी इज डूइंग सेल्फ स्टडी सिंस लास्ट 2 years, शी इज एक्सपर्ट इन एवरीथिंग, राइट? तो मैं जो सुना था ना कि जो भी करना है ना 9 मंथ अपना इन्वेस्ट कर लो, प्री प्रेगनेंसी से लेके 9 मंथ का समय इन्वेस्ट कर लो, क्योंकि वो मल्टीप्लाई होके आएगा, तो कितना इजी है हमारे लिए। एक तो करना इजी है, बच्चे पे काम नहीं करना है, खुद पे काम करना है। अभी मैं मेरी बेटी को बोलूं कि ध्यान कर, उसे ध्यान करना पसंद नहीं है, वो शी विल नॉट मेडिटेट। अभी मैं बोलूंगी कि संस्कृत सीख, राइट? लेकिन मैंने उसके ब्लड में नहीं डाला है, अब मैं जबरदस्ती करूंगी तो हमारे दोनों के रिलेशन और टेंस होंगे। लेकिन उसके ब्लड में सभी है, म्यूजिक भी है, संस्कृत भी है, आध्यात्मिकता भी है, सो शी इज डूइंग एवरीथिंग विदाउट टेलिंग एनीथिंग, राइट? तो ये अगर हम प्री प्रेगनेंसी से लेके प्रेगनेंसी, आई एम जस्ट शेयरिंग यू एज अ मदर, नॉट एज अ गर्भ संस्कार कोच, शी इज नाउ एट अ साइड, डॉक्टर शीतल लाठिया इज एट अ साइड, लेकिन एज अ मदर मैंने देखा है कि बच्चों में अगर ये टाइम में हम इन्वेस्ट कर लेते हैं, ये सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट है बच्चे की लाइफ में, हमें और कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। एक बार हमने जान लिया कि बच्चा हमारे ही अस्तित्व का एक भाग बनने वाला है, हमारे ही चरित्र का प्रतिबिंब बनने वाला है, तो खुद पे काम कर लो।
खुद को जितना बेहतर बना सकते हो ना उतना बेहतर बना दो, और ये 2-in-1 वर्क होगा, राइट। सोना ने फीस पे की, दर्द संस्कार की, उसका बच्चा तो बेस्ट आएगी आएगा, लेकिन सोना चेंज हो गई। और यू डोंट बिलीव कि मैं, मेरी अमानत है वो, मैंने मेरे हस्बैंड के लिखे हुए लेटर्स आज तक नहीं सेव किए, लेकिन आपके मदर इन लॉ के लेटर्स मेरे पास आते हैं, मदर के लेटर्स आते हैं, हस्बैंड के मैसेजेस आते हैं कि हमारे रिलेशन इंप्रूव हो गए। मदर इन लॉ बोलती है मेरी बहू आज तक जो थी आपने उसे बिल्कुल बदल दिया। मदर खुद बोलती है कि मेरी बेटी को इतने सालों में मैं नहीं बदल पाई, जो मैं नहीं सिखा पाई वो आपने सिखा दिया। सो फैमिली इज हैप्पी कि जब आप बदलते हो, आपके रिलेशन इंप्रूव होते हैं, आपके नेचर में इंप्रूवमेंट आता है, राइट। तो कई मदर्स शेयर करते हैं, मैडम ये हेडिंग निकाल दो ना, गर्भ संस्कार ये जरूरत नहीं है, तो सब किसको, हर किसी को करना चाहिए, हर किसी को ऐसे अच्छे ह्यूमन बीइंग बनना चाहिए, राइट। लेकिन एज अ मदर मैं इतना जरूर बताऊंगी कि ये इन्वेस्टमेंट करने के बाद बच्चे के लिए कोई भी मोड़ी मत छोड़ना, राइट। उसको पैसे देने की जरूरत नहीं है, उसको बंगला देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सोक्रेटिस ने बताया है कि अगर आपके बच्चे में पात्रता, किसी भी अवस्था में उसे मूड़ी नहीं देनी है, पात्रता है तो वो अपनी मूड़ी बना लेगा, नहीं है तो आपकी दी हुई वो गवा देगा। सिर्फ और सिर्फ एज अ पेरेंट हमारी एक ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है, संस्कार देना, बस। उसके लिए जो भी करना पड़ता है वो करना है। वेरी फ्रेंकली स्पीकिंग, आज से 17 साल पहले और सेकेंड एपिसोड 11 साल पहले, जब मैंने मेरे गर्भ संस्कार के लिए लाखों रुपए खर्च किए थे, तब मेरी वो औकात नहीं थी किसके लिए मैं लाखों रुपए खर्च कर पाऊ, बिकॉज वेन आई वॉज प्रेगनेंट एट फर्स्ट टाइम आई वॉज वर्किंग इन 3000 सैलरी एज अ फिजियोथेरापिस्ट। मेरी सैलरी तब 3000 थी, और गर्भ संस्कार की फीस तब बहुत ज्यादा थी, उसकी कोई लाइब्रेरी नहीं थी, मैं मुझे बुक्स खरीदनी पड़ती थी, सीडियां खरीदनी पड़ती थी, राइट। तो मैंने थाउजेंड्स रुपीज, लाखों रुपए खर्च किए थे ये सारे मटेरियल में। आज यहाँ हमारी लाइब्रेरी में जो बुक्स है ना, वो मेरी फर्स्ट प्रेगनेंसी की बुक्स है, जो मैंने तब पूरी लाइब्रेरी उसमें बन जाए, बहुत कम बुक्स जो मैंने नहीं खरीदी है, बाकी मेरी पढ़ी हुई सारी बुकें जो मुझे बेस्ट लगी वही मैंने लाइब्रेरी में छोड़ी है, राइट। तो वो सारा इन्वेस्टमेंट कर लिया, लेकिन आज मेरे बच्चे के नाम पे 0 रुपीज इन्वेस्टमेंट है, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है। उसे पता है उसे पढ़ना भी खुद है, उसे शादी भी खुद करनी है, उसके बच्चे का खर्चा भी खुद करना है, और उसका धंधा भी उसे खुद ही सेट करना है। दैट ही ऑल्सो नोज एंड मी ऑल्सो नोज, राइट। हमारी कमाई में से जो भी बचेगा वो भी ट्रस्ट में जाएगा, डोनेशन में जाएगा, वो भी वो जानता है कि मम्मी पापा एक भी रुपया मुझे देने वाले नहीं है, बिकॉज ये बहुत ग्रेट पर्सनालिटीज ये शेयर करके गए, बच्चे को अपने बलबूते पे आगे आने दो। हाँ, हमारी जिम्मेदारी है ये बलबूता मजबूत बनाने के, उसके संस्कार, उसे संस्कार देने, उसे स्किल देनी है, उसे एबिलिटीज देनी है, और वो देने का बेस्ट टाइम प्री प्रेगनेंसी से लेके 9 मंथ्स का है, और वहीं पे हमें काम करना है, वहीं पे हमें इन्वेस्ट करना है। बाकी बच्चा अपना जीवन खुद जी लेगा, उसके लिए हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। ये मेरा पर्सनल व्यू है, ये जनरलाइज यूनिवर्सल नहीं है, बट आई एम जस्ट शेयरिंग एज अ मदर विथ यू ऑल। लास्ट 5 मिनट्स हम मेडिटेशन करें, उसके बाद हम मीटिंग एंड करेंगे, राइट। तो आप सब अपने आप को म्यूट पे रख दे और आंखें बंद कर ले, हो सके तो सीधा बैठे, कमर गर्दन को बिल्कुल सीधा करें, और दोनों हाथों को ऐसे उंगलियां फंसा के गोदी में रख सकते हैं, ऐसे खुले घुटनों पे रख सकते हैं। आंखें बंद कर ले, एक लंबी गहरी सांस भरे और छोड़ दे। फिर से एक लंबी गहरी सांस भरे और छोड़ दे। अपने दोनों हाथों को अपने मुंह पे रखते, नाभि के नीचे के स्थान पे हमारा गर्भ स्थान है,
अपने दोनों हाथों को इस स्थान पे रखें नाभि के नीचे। नाभि के पीछे थोड़ा सा पीछे हमारी बच्चेदानी है, गर्भ स्थान है, गुंभ है, उसे महसूस करें। ये जो गुंभ है वो हमारे शरीर का सबसे पवित्र स्थान है, द मोस्ट सैक्रेड प्लेस ऑफ अवर बॉडी। हर अंदर जाती और बाहर निकलती सांस के साथ अपने वुंब के साथ, अपने कुक के साथ जुड़ जाए, उसे महसूस करे, उसका सम्मान करे। अगर आप गर्भवती है तो इस वुम में पल रहे बच्चे को भी महसूस करें। आपके कुक एक मंदिर जितना पवित्र स्थान है, वो पवित्र है, शुद्ध है, आपके बच्चे का घर है। ये वो पवित्र स्थान है जहां एक आत्मा रहना पसंद करती है, एक आत्मा विकसित होना पसंद करती है, एक आत्मा अपने नए जीवन की शुरुआत करती है। ये यही स्थान है जिसने हमें नारायणी बनाया है। ये यही वो पवित्र स्थान है जिसने हमें सृजनहार बनाया है। अपने वुम के प्रति, अपने कुक के प्रति कृतज्ञ हो जाए, उस ईश्वर के प्रति कृतज्ञ हो जाए जिसने हमें एक नारी का अवतार दिया है, वो सौभाग्य दिया है कि एक आत्मा हमारे अंदर प्रवेश कर सके। कितनी सुंदर घटना है हमारे जीवन की। उच्च ऊर्जा के स्तर से आई एक आत्मा 9 महीने तक हमारे शरीर में वास करती है। उसकी ऊर्जा से हमें भी उन्नत बनाती है, हमें भी पवित्रता प्रदान कर रही है। धन्यवाद करें उस परमात्मा का जिसने ये सृजनात्मकता हमें अर्पण करके हमें उसके समकक्ष बनाया है। वो भी सृजन कर सकता है, हम भी सृजन कर सकते हैं। उस नारायण ने हमें नारायणी बना दिया है। अगर आप गर्भवती है तो धन्यवाद करें अपने बालक का, उस पवित्र आत्मा का जिसने इस पृथ्वी पर आने के लिए आपको पसंद किया है।
आपके कुक को पसंद किया है और आपको अनमोल मातृत्व प्रदान किया है। धन्यवाद करे हर एक व्यक्ति का जो आपको साथ दे रहा है, सहकार दे रहा है, आपकी मदद कर रहा है। इस अवस्था में आपका ख्याल रख रहा है। धन्यवाद करे हर एक उस व्यक्ति का जो आपके सफर को और भी सुंदर और भी सहज बना रहा है। अपने सांसों के साथ जुड़े रहे, अपने कोख को महसूस करते रहे, अपने बच्चे का अनुभव करते रहे। या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता, नमस्तस्ये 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 नमो नमः। अपने सांसों के प्रति अपना ध्यान दीजिए, अपने शरीर के प्रति अपना ध्यान ले जाए। और जब भी आपको ठीक लगे तब धीरे से अपनी आंखें खोल सकते हैं। सबका बहुत बहुत धन्यवाद। और आज का सेशन जो आप तक इतने अच्छे से हम पहुंचा पाए उसके लिए पूरे नोमिस्टिच परिवार ने जो सहकार दिया है, राइट, वैशाली दीदी, हमारे मदर्स नैन्सी और एकता, नेहा दीदी, सबने मिलके पूरा टीम वर्क किया है। और आपको जिसने यहाँ तक पहुंचाया, राइट, बहुत सारे मदर्स है जिसने आप तक ये मैसेज पहुंचाया, आपको कॉल किया, तो वो सारे लोग जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इस कार्यक्रम को सफल करने में सहभागी बने हैं, इन सबका बहुत बहुत धन्यवाद। और 3 घंटे इतनी श्रद्धा के साथ मुझे सुनने के लिए आप सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद। सब कुछ श्री कृष्ण।